have a quick thumbs up if you all agree with me. Thank you so much, Kalpana ma'am. So to look good, बाहरी जो हम फैट गेन करते हैं उसका एक्चुअल रीजन है कि वी आर एट सम रिस्क. टू मिटिगेट दैट रिस्क द बॉडी स्टार्ट्स टू इंक्रीज वेट. सो व्हाट डू? वी कट ऑन फूड. इज दैट द करेक्ट वेट? वी डू रिगरस एक्सरसाइज. एक्सरसाइज इज गुड, बट अगर आप फास्टिंग कर रहे हैं, इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रहे हैं, एक्सरसाइज बहुत ज्यादा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है, तो टेम्पररीली आपका वेट लॉस होता है. यस और नो? हाउ मेनी ऑफ द पार्टिसिपेंट्स अग्री विद मी विद डाइट वी हैव दैट टेम्पररी लॉस, बट उससे होता क्या है, आवर क्रेविंग्स इंक्रीज. Pizza, burger, rasagulla, everything we want to eat. So the taste palette, Kalpana ma'am is giving me a big smile. Okay? So, hum humans ko khane ki badi lalsa rehti hai. To kya hum kuch aisa kar sakte hai ki khane ki lalsa ko ghatana bhi nahi pade aur weight bhi loss ho jaye? Now, how many of us are interested to know some formula like this? कितने लोग ये फॉर्मूला जानना चाहते हैं कि खाना भी ना घटाना पड़े, कीटो डाइट, वीगन डाइट, इंटरमिटेंट फास्टिंग, ये सब भी ना करना पड़े, बट एट द सेम टाइम वेट भी घट जाए? अभी आपको हमें यस या नो बोलना पड़े, तभी हम वेबिनार में आपको बताएंगे कि ये कैसे पॉसिबल. आप लोगों ने सब कुछ ट्राई किया, डाइटिंग ट्राई किया, कटिंग डाउन ऑन फूड, डूइंग रिगरस एक्सरसाइज, बट अभी जो मैं आपको बताना जा रही हूं, दैट इज बिल्डिंग योर ओन इंटरनल स्ट्रेंथ एंड डूइंग अवे विद द रिस्क दैट इज फॉर योर बॉडी. तो कितने लोग जानने को उत्सुक हैं कि कौन सा ऐसा फॉर्मूला है जिससे हमारा वेट कम हो सकता है, एंड विथ वेट व्हाट हैपेंस? योर रिस्क फॉर डायबिटीज, योर रिस्क फॉर हार्ट, एक्सक्यूज मी, योर रिस्क फॉर मोस्ट ऑफ द जॉइंट पेन प्रॉब्लम्स, बहुत कुछ रिड्यूस हो जाता है. सो गिव मी अ क्विक यस इफ यू वुड लाइक टू नो मोर अबाउट अमेधा श्लेष्म शुद्धि चिकित्सा. थैंक यू सो मच. जस्ट गिव मी 2 मिनट्स, आई विल बी शेयरिंग द स्क्रीन. अमेधा श्लेष्म शुद्धि चिकित्सा, द करेक्ट मेथड फॉर वेट मैनेजमेंट. Namaskar, I welcome you all to the Ameda webinar. My name is Rachna Bothra and I be your host for today's webinar. I'm a part of an organization called Avisa Healing and Fitness Private Limited. In today's webinar, we will present to you a unique way to manage your weight without the diet plans that restrict you and are not the correct way to stay in shape. Actually, weight loss is just one part of this program. It's much more than just weight management. Now let's go further. Now I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi. Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of using allopathic medicine, not only in India, but Europe and the US as well. He has a unique perspective about the human body and how it functions, and it can be corrected and balanced
back to its natural state. Who is this webinar for? For people who are tired of temporary solutions and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their fat or weight issues. Weight management with Kumbhak the right way. Freedom from restrictive diet plans. What are you going to learn in today's webinar? What is fat? Why the body creates fat? A new way to look at weight management. What is Kumbhak? Why a need for Kumbhak? How Kumbhak works on the body? Let's hear from Swami Raj Vibhuji what exactly he has to say about weight management. Kaise aap apne weight ko ghata sakte hain to get rid of tons of problems that you're having due to this overweight. Thank you so much for listening to me patiently. Now I will tell you how we are going to proceed in the webinar. Abhi aap sunenge recorded video of Swami Raj Vibhuji and gain some knowledge as to how you can work on your weight. So when you work on your weight, Ameda is not only about weight management, it is about rehabilitation. It's how you rejuvenate your organs. So aap jab internal strength build karte ho, bahut sari problems and risks are lessened. Uske baad, we will be having somebody live who has been a participant of Ameda and how he or she has benefited by it. Of course, we will be sharing the program details. Last but not the least, Swami Raj Vibhuji himself will be joining us live. So quickly, literally, aapke weight-related problems so that I can take them up. According to the time left, we will try to take up as many questions as possible. So quickly write down your problems along with your name and number. Thank you so much. Namaste. Over to Anilji to share the video. Weight loss. Pehli baat to, let's look at it from a little broader perspective. Huh? Weight, jo hum keval keh dete hain na, keval isko bahut weight keh rahe hain. Nahin, nahin. It has a broader perspective. Shleshma Shuddhi Chikitsa, jo hum bolte hain, to weight loss is just one part of it. Keval ek hi part hai. Achha, main aapko ek bade simple tarike se kuch batane ki koshish kar raha hun, usko samajhiye. Many of you would have made upma. Upma banaya hoga na aapne? तो ऐसा कीजिए कि एक कढ़ाई में सूजी डालो, पानी डालो, ठीक है, और उसको मिलाने की कोशिश करो, मिलाने की कोशिश करो, मिलाने की कोशिश करो. नहीं मिल रहा. क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि कुछ मिस कर रहे हैं हम. क्या मिस कर रहे हैं? अरे आग तो जलाया नहीं हमने. क्या मिस कर रहे हैं? आग तो जलाया नहीं. और उसमें खूब सारी चीजें डालने की कोशिश, हेल्दी उपमा बनाएंगे, हैं खूब सारे वेजिटेबल डाल देंगे और पता नहीं क्या क्या डाल देंगे, मगर आप आग नहीं जलाएंगे तो उपमा नहीं बनने वाला. टेक इट एज अ गारंटी, पक्का गारंटी ले लो, ठीक है. सो व्हाट आर वी मिसिंग? अपने शरीर में भी यही चीज मिस कर रहे हैं. जैसे बाहर होता है ना, वैसे ही हमारे शरीर में भी होता है. ये पार्ट ही मिस कर गए. और आपको मालूम है, उपमा अगर आप पहाड़ में ऊपर जाके, बहुत प्रेशर कम हो जहां पे बनाने की कोशिश करेंगे तो बनेगा नहीं, बड़ा तब भी मुश्किल है, ये आग जलाने के बाद भी नहीं बनेगा. तो दो चीजें जो हम मिस कर रहे हैं, टू पॉइंट्स दैट वी आर मिसिंग इज प्रेशर एंड टेम्परेचर. और इसका ख्याल पूरे के पूरे मेडिकल साइंस में, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है. वो मटेरियल तो
के ऊपर तो रिसर्च करते हैं, केमिकल के ऊपर, केमिकल रिएक्शन के ऊपर रिसर्च करते हैं, केमिकल कॉम्पोजिशन के ऊपर रिसर्च करते हैं, मगर वो भूल जाते हैं कि आपके शरीर में कुछ भी डाल दीजिए, जब तक बाकी दो फैक्टर जिसको आयुर्वेद में पित्त और वात कहते हैं, जिस देखिए मटेरियल केवल जो होता है ना उसको श्लेष्म कहते हैं, आप मटेरियल डालते हैं, भोजन डालते हैं, दैट इज श्लेष्म। लेकिन इस्तेमाल कैसे होगा, इस्तेमाल करने की क्षमता अलग अलग है हर एक इंसान की, है कि नहीं। लेकिन हम हर एक को वही मल्टीविटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन डाल के ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं ना, मगर आज तक कोई ठीक हुआ बताइए। पिछले 100 साल का एक्सपीरियंस लेते हैं, लेट्स टेक 100 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, कौन सा इंसान है जो कि अपने डिजीज से बाहर आ गया कुछ डाल के, डायबिटीज ठीक हो गई, ब्लड प्रेशर ठीक हो गया, ऑटो इम्यून डिजॉर्डर ठीक हो गया, थायराइड ठीक हो गया, कौन सी बीमारी ठीक हो गई, कोई भी बीमारी ठीक नहीं हुई। इतना सारा विटामिन खाने के बाद में सारी जनता हेल्दी हो गई क्या? तो कौन सी डिजीज, कौन सी बीमारी कम हो गई हमारी पॉपुलेशन में? कोई भी कम नहीं हुआ, सब बढ़ गया। अच्छा, यहां तक कि कैल्शियम खा रहे हैं खूब, लेकिन कैल्शियम की कमी होती जा रही है। एक इंसान बता दीजिए, टेल मी 1 पर्सन इन द वर्ल्ड बाय टेकिंग इन कैल्शियम इसकी हड्डियां मजबूत हो गई, ऑस्टियोपोरोसिस ठीक हो गया, गिव मी वन एग्जांपल। व्हाट आर वी मिसिंग? हाँ, पूरा का पूरा मेडिकल साइंस कुछ मिस कर गया, जो कि हमारे पौराणिक ज्ञान परंपरा में था, लेकिन उसको हमने वैल्यू नहीं दिया। हम तीन में बात करते हैं, है ना, तीन में बात करते हैं ना, वात पित्त कफ, हम तीन में बात करते हैं। हम कैसे बात करते हैं? ओजस, तेजस, वर्चस, हम तीन में बात करते हैं। हम बात करते हैं त्रिशूल, तीन तरीके के पेन, हम तीन में बात करते हैं। जब तक आप तीन में बात नहीं करेंगे, आप पूरी बात नहीं कर पाएंगे। तो केवल मटेरियल को लेके अगर आप बात करेंगे कि भाई मल्टीविटामिन खा लो हेल्दी हो जाओ, तो आज तक तो कोई हेल्दी नहीं हुआ। मल्टीविटामिन खा के कैंसर के एपिसोड बढ़ गए, कैल्शियम खा के ब्रेस्ट कैंसर का चांस 200% बढ़ जाता है, मालूम है आपको। तो अच्छा, प्रोटीन खाओ खूब, है ना, ये भी खा लो, वो भी, लाल भी खा लो, पीला भी खा लो, हरा भी खा लो, लालच है बस, कोई ये देख नहीं रहा कि आपका वो जो खा रहे हैं वो सही में यूज होगा आपके शरीर में कि नहीं होगा। आदत ऐसी अगर हमने रख ली कि घर में सारा सामान ले आओ मगर इस्तेमाल नहीं हो रहा, और उसको कोने कोने में ठूस के रखा हुआ है, तो गंदगी बढ़ेगी बस। तो इस मानसिकता से भी निकलना पड़ेगा, और ये ना सोचें कि आज तक जितना हुआ वो सही हुआ, क्योंकि कोई प्रूफ नहीं है कि जितना ज्ञान हमारे पास में आया उससे इंसानियत की हेल्थ बढ़ी, ऐसा एक भी प्रूफ नहीं आ रहा। हेल्थ खराब हो गई ये आपको हर जगह देखने को मिलेगा। पहले गांव में बीमारी होती थी, सभी गांव वालों को हो जाती थी, आजकल पूरी दुनिया को हो जाती है। जिस इंफेक्शन के बारे में हम बात करते हैं वो भी ठीक नहीं होता, रेजिस्टेंस बढ़ गया, दवाइयां काम नहीं करती शरीर पे। आज एक भी इंसान दुनिया में ऐसा मिलना ढूंढने पे मिलेगा जो कि बिल्कुल उम्र भी हो गई और हेल्थ भी है, बहुत मुश्किल से मिलेगा, दिया लेके ढूंढना पड़ेगा दिन में। तो प्रूफ ही नहीं है कि हम लोग सही रास्ते पे, एक प्रूफ नहीं है। आपको मालूम है पिछले 100 साल में हमने 80%, 80% जीवन को पृथ्वी से एक्सटिंक्ट कर दिया, खत्म कर दिया। 80% ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल स्पीशीज हैज गॉन एक्सटिंक्ट फ्रॉम द फेस ऑफ अर्थ। एक जीवन बिल्कुल खत्म क्यों हो जाए? व्हाई अ लाइफ विल इट गेट एक्सटिंक्ट, क्यों चला जाएगा? क्योंकि रिस्क बढ़ गया उसकी लाइफ पे, तभी जाएगा। हाँ या ना, यस और नो? इफ वी इंक्रीज द रिस्क देन ओनली अ लाइफ विल गो ऑफ। तो एक अंदाजा के हिसाब से अगर आपको बताऊं, जस्ट फॉर
as an example I'm taking it, not an accurate picture, but अंदाजा लगाते हैं कि what kind of risk we would have increased in the last 100 years. We have increased the risk by a proportion, by an amount of 8,000%. 8,000% रिस्क हमने बढ़ा दिया. टेल मी वन थिंग मोर, हैव वी इंक्रीज द रिस्क मिटिगेटिंग कैपेसिटी ऑफ दिस बॉडी? क्या हमने रिस्क बढ़ाया तो रिस्क झेलने की क्षमता बढ़ाई अपनी? क्योंकि ऐसा कॉन्सेप्ट, देयर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ मिटिगेटिंग रिस्क, द कैपेसिटी ऑफ मिटिगेटिंग रिस्क. एलोपैथी में इसका कॉन्सेप्ट ही नहीं है. दे हैव अ वेरी वेग कॉन्सेप्ट ऑफ इम्यूनिटी. एलोपैथी केवल इम्यूनिटी की बात करता है और वो बहुत छोटा पक्ष है. देर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ दिस रिस्क मिटिगेटिंग कैपेसिटी इन आयुर्वेद. आयुर्वेद में ये कॉन्सेप्ट है एंड दैट इज नोन एज व्याधि क्षमत्वम. और व्याधि क्षमत्व, क्षमत्व कहां से आया? वेयर हैज दिस क्षमत्व? क्षमत्व मीन्स क्षमता, कैपेसिटी. व्याधि मीन्स डिविएशन. सो टू बेयर द डिविएशन, दैट काइंड ऑफ कैपेसिटी, किसी भी व्याधि को, परेशानी को झेलने की क्षमता. तो अगर हमने रिस्क बढ़ा दिया तो रिस्क को झेलने की क्षमता तो बढ़ाना चाहिए ना. इतने ज्ञानी होने के बाद भी हमने ये काम नहीं किया, क्योंकि हम ज्ञानी थे ही नहीं. वी वर नेवर इंटेलिजेंट. सो आज मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से शुरू किया, सिंपल तरीके से आई टॉक अबाउट व्याधि क्षमत्व. तो व्हेन यू ईट समथिंग, जब आप कुछ लेते हैं, द बॉडी हैज अ कैपेसिटी टू यूटिलाइज इट. उसकी एक क्षमता होती है उसको इस्तेमाल करने की. अगर इफ द बॉडी यूजेस दैट मटीरियल और श्लेष्मा टू इंक्रीज लाइफ सस्टेनिंग एस्पेक्ट, जीवन को निर्वाह करने की चीजों को बढ़ाने में अगर शरीर को उसको इस्तेमाल करता है तो उसे शुद्धि कहते हैं. प्लीज अंडरस्टैंड दैट वी डोंट हैव एक्यूरेट ट्रांसलेशन ऑफ थिंग्स, सो डोंट टेक थिंग्स एंड ट्रांसलेट इट इनटू इंग्लिश एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड. शुद्धि इज नॉट प्योरिफिकेशन. तो तीन चीजें सब देखिए, तीन चीजें. अधि, अधि से शुरू. समाधि, यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ हर्ड दिस वर्ड समाधि. द सेकेंड वर्ड इज शुद्धि एंड द थर्ड वर्ड इज व्याधि. ठीक है, सम अधि, शुभ अधि. शुभ अधि इज शुद्धि और व्य अधि इज व्याधि. शुद्धि का ऑपोजिट व्याधि होता है, व्याधि का ऑपोजिट शुद्धि होता है. राइट, सो संस्कृत, व्हेन यू से संस्कृत वर्ड्स, प्लीज डोंट ट्रांसलेट इट इन इंग्लिश. इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे ना तो उसका मीनिंग खत्म हो जाएगा. तो जैसे मैंने बताया कि अगर आप किसी का सही तरीके से इस्तेमाल, इफ यू आर एबल टू यूज समथिंग टू सस्टेन लाइफ प्रॉपरली, दैट इज कॉल्ड एज शुद्धि. उसको शुद्धि कहा जाता है. सो व्हेन यू अप्लाई द राइट काइंड ऑफ टेम्परेचर एंड द राइट काइंड ऑफ प्रेशर, वाटर एंड रवा बिकम्स उपमा, दैट इज कॉल्ड एज शुद्धि. समझ में आया? बहुत सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं तो आप सोल्यूशन मिलेगा. देखिए, ज्ञान तो आप बहुत सारा यूट्यूब और गूगल में देख लेंगे, मगर सोल्यूशन तो नहीं मिल रहा ना. इंसान हेल्दी तो नहीं हो रहा ना, तो कितना भी ज्ञान कर लो, हेल्दी नहीं हुआ तो ज्ञान बेकार का. अगर उपमा नहीं बना तो वो ज्ञान बेकार का. राइट, सो व्हाट इज शुद्धि? शुद्धि व्हेन यू यूज समथिंग फॉर इनहेंसिंग लाइफ, जीवन को बढ़ाने के लिए जब कोई चीज इस्तेमाल होती है तब उसे शुद्धि कहते हैं. नहीं तो जीवन को कम करने के लिए होता है, डिविएशन होता है, तो उसे व्याधि कहते हैं, डिजीज कहते हैं. तो डिजीज कैसे होगा? डिजीज कैसे होगा जब आपकी कैपेसिटी नहीं होगी यूटिलाइज करने की. इफ योर कैपेसिटी
capacity to utilize material is not there, then you are in a disease. हाँ, सिंपल, आगे चलते हैं. देन हु शुड बी एबल टू यूटिलाइज थिंग्स प्रॉपरली इन द बॉडी? एवरीबॉडी ना, हर एक को चाहिए कि नहीं चाहिए? तो और कौन कौन को चाहिए? सपोज सपोज यू हैव गॉट इनटू अ डिजीज एपिसोड, आपको बड़ा गहरा इंफेक्शन लगा और आप रिकवर कर रहे हैं, तो आपको ज्यादा चाहिए नहीं है श्लेष्म शुद्धि, राइट? सो यू हैव गॉन थ्रू एन ऑपरेशन, सर्जरी हुआ, ऑपरेशन हुआ या इंजरी हुआ, तो आपको श्लेष्म शुद्धि चाहिए, व्याधि क्षमत्व चाहिए, रिहैबिलिटेशन के लिए आपको व्याधि क्षमत्व चाहिए, ये प्रोग्राम चाहिए. रिहैबिलिटेशन करना चाहते हैं, ये प्रोग्राम चाहिए. और डी एडिक्शन करना चाहते हैं, यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ सम काइंड ऑफ एडिक्शन, यू नीड व्याधि क्षमत्व और श्लेष्म शुद्धि, उस समय भी आपको चाहिए. डिटॉक्स करना चाहते हैं अपने बॉडी का, बॉडी को प्रिपेयर करना चाहते हैं, स्ट्रेंथनिंग करना चाहते हैं, तो आपको क्या चाहिए? श्लेष्म शुद्धि और व्याधि क्षमत्व. तो स्कोप ऑफ दिस प्रोग्राम इज बिग, इट्स अ बिगर अम्ब्रेला, एंड वेट मैनेजमेंट इज वन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इट. वेट मैनेजमेंट इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. अच्छा, और दूसरी चीज इसके बाद में और थोड़ी सी बात करते हैं, देन विल टॉक अबाउट हाउ वी गो अबाउट डूइंग इट, इसको हम कैसे करते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी और बात करते हैं. इफ यू वी आर सेइंग वी हैव इंक्रीज द रिस्क ऑफ दिस ह्यूमन बॉडी और एनी काइंड ऑफ लाइफ, लाइफ पे हमने रिस्क बढ़ा दिया, इसका मतलब क्या है? व्हाट डज इट मीन, राइट? सो नेचुरली देर इज अ बैलेंस ऑफ मेनी थिंग्स, हाँ, विथ मटीरियल प्रेशर टेम्परेचर विच क्रिएट्स लाइफ, है ना? वातावरण में भी टेम्परेचर प्रेशर मेंटेन है एक तरीके से, तो एक तरीके की लाइफ हो रही है वहां पे, ऐसा है ना? इफ यू डिविएट दिस बैलेंस, अगर इस बैलेंस को थोड़ा बहुत डिविएट करते हैं हम, देन वी क्रिएट रिस्क. सो हैव वी पोल्यूटेड द एनवायरमेंट, क्या एनवायरमेंट पोल्यूट कर दिया हमने? सो वी हैव क्रिएटेड रिस्क ऑन अस, अपने ऊपर रिस्क कर दिया क्रिएट, किया कि नहीं? सो वी हैव वी चेंज द कॉम्पोजिशन द रिसोर्सेस ऑफ दिस एनवायरमेंट. इसमें से पानी आप देखो आसपास में, जस्ट लुक अराउंड, हाउ मेनी प्लेसेस वेर यू फाइंड पॉन्ड्स रिवर्स लेक ताल तालाब सरोवर, कहां गए हमारे? नहीं है. जमीन के नीचे पानी कहां है? फ्रॉम 50 फीट टू 5000 फीट डाउन, दूर चला गया पानी, है ना? जो जिस तरीके के जीव जंतु होने चाहिए हमारे आसपास में, वो नहीं है. हमारे शरीर को हवा लगनी चाहिए, नहीं, हमने बंद कर दिया उसको, कंडीशनड एनवायरनमेंट में रहते हैं. सो वी हैव क्रिएटेड रिस्क बाय चेंजिंग द एनवायरनमेंट और कंडीशनिंग, क्रिएटिंग कंडीशंस इन द एनवायरनमेंट. एक रिस्क, पहला रिस्क हमने ये किया. द सेकेंड रिस्क इन द बॉडी, शरीर के अंदर रिस्क किया. सो योर बॉडी इज डिजाइंड फॉर यूटिलाइजिंग नेचुरल फूड, भोजन को इस्तेमाल करने के लिए आपका शरीर बना हुआ है. ऑल द केमिकल कंपोजिशन इन द बॉडी, बॉडी के अंदर जो कुछ भी हॉर्मोन्स एंजाइम्स, है ना, एंड और जितने फंक्शन होते हैं इसके, जितने भी केमिकल कंपोजिशन है, वो सब किस चीज के लिए? फूड को यूटिलाइज करने, टू यूटिलाइज फूड, इज इट? भोजन को इस्तेमाल करने के लिए है कि नहीं है? सपोज कीजिए आप इसके अंदर भोजन के अलावा कुछ और डाल देते हैं, यू पुट समथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम फूड, विल यू क्रिएट रिस्क? क्या आप रिस्क बढ़ा देंगे? आप एक दवाई खा लेते हो, केमिकल दवाई, तो क्या आप रिस्क बढ़ाएंगे कि नहीं इस शरीर के अंदर? द मोमेंट यू पुट समथिंग विच इज नॉट योर फूड, जब भी कोई चीज आप इस शरीर में डालते हैं जो भोजन नहीं है, आप गड़बड़ करते हैं ना, आप ये रिस्क बढ़ा देते हैं. ठीक है, तो चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, और वो वेट के साथ में रिलेटेड हुए एग्जाम्पल देंगे. विल है ना, विल विल यूज एडिपोज और फैट एज एन एग्जाम्पल. सो फैट ऑल्सो टेक्स केयर ऑफ वॉट यू ऑल्सो कॉल एज कोलेस्ट्रॉल. कोलेस्ट्रॉल जिसे हम जानते हैं ना, कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड, ये सब चीजें जो डालते हैं. डू यू नो कोलेस्ट्रॉल इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर
इम्यून सिस्टम, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए कोलेस्ट्रॉल सबसे बढ़िया चीज है। अच्छा, आपको ये मालूम होना चाहिए कि योर ब्रेन, योर बॉडी एंड ब्रेन, स्पेशली योर ब्रेन डजंट ट्रस्ट यू, ये आपको भरोसा नहीं करता और ये अपना कोलेस्ट्रॉल खुद बनाता है। अच्छा, 90% ऑफ द कोलेस्ट्रॉल इज मेड बाय योर बॉडी। कोलेस्ट्रॉल बाहर से आप देंगे ना तो शरीर नहीं लेगा, वो अपना बनाएगा। तो बाहर से आप जो उसको कह रहे हैं फैट दे रहे हो, वो उसको ऐसे इस्तेमाल नहीं करता, हमेशा बनाता है। और ब्रेन इज मेजरली कोलेस्ट्रॉल। अच्छा, रिस्क आपके शरीर में जब भी बॉडी को कम करना होगा तो वो एक हार्मोन बनाएगा, उसका नाम है कॉर्टिसोल। और वो कहां से बनाएगा? व्हाट इज द रॉ मटेरियल फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ कॉर्टिसोल? इट इज कोलेस्ट्रॉल एंड ट्राइग्लिसराइड। सो जब भी रिस्क बढ़ाएंगे आप, तो आपका बॉडी कॉर्टिसोल ज्यादा बनाएगा, यस और नो? योर बॉडी इज अ लिविंग एंटिटी। जब भी आप शरीर का रिस्क बनाएंगे तो वो रिस्क को कम करने के लिए कॉर्टिसोल बनाएगा। तो क्या बढ़ाएगा वो अपने शरीर में? कोलेस्ट्रॉल बढ़ाएगा। तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ाना गलत है या अच्छा है? अच्छा है, गलत कैसे हो सकता है? अगर आप कोलेस्ट्रॉल कम कर देंगे तो आप शरीर को रिस्क ठीक नहीं करने देंगे, रिस्क को मिटिगेट नहीं करने देंगे, दैट इज क्रिमिनल। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ यू रिड्यूस द रिस्क, द बॉडी विल नॉट मेक कोलेस्ट्रॉल, यस और नो? बट इफ यू इंक्रीज द रिस्क एंड डू नॉट अलाउ द बॉडी टू इंक्रीज कोलेस्ट्रॉल, यू आर डूइंग अ क्राइम अपॉन योर बॉडी। आप क्रिमिनल एक्टिविटी कर रहे हो। नाउ गिविंग मोर एग्जाम्पल अराउंड इट, थोड़ा और एग्जाम्पल दूं कि हम कैसे एक क्रिमिनल एक्टिविटी कर रहे हैं ह्यूमन बॉडी को लेके। सो हाउ डज योर बॉडी मिटिगेट इन्फेक्शन? इन्फेक्शन को कैसे ठीक करता है आपका शरीर? मेनी ऑफ यू माइट हैव गॉट इनटू कोरोना, ये सुनो, और वायरल, सम काइंड ऑफ वायरल इन्फेक्शन यू मस्ट हैव गॉट इनटू, है ना? वायरल इन्फेक्शन तो हुआ होगा सबको। व्हाट इज द फर्स्ट थिंग दैट हैपेंस इन योर बॉडी? व्हाट इज द फर्स्ट थिंग दैट हैपेंस इन योर बॉडी? फीवर, टेम्परेचर राइज, यस और नो? फीवर होता है ना। सो किसी भी इंफेक्शन को खत्म करने का तरीका क्या है बॉडी का? व्हाट इज द वे ऑफ दिस ह्यूमन बॉडी टू मिटिगेट इंफेक्शन? टेम्परेचर राइज ऑफ टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ाना। मगर आप नहीं बढ़ने देते ना, आप क्या करते हैं? यू टेक इन अ डोलो, क्रोसिन, पैरासिटामोल। आप बढ़ने नहीं देंगे, आप इसको कहेंगे नहीं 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 तुम्हारा काम नहीं है, यू डोंट टेक केयर ऑफ द इन्फेक्शन, वी विल टेक केयर ऑफ द इन्फेक्शन। आप नहीं बढ़ने देते ना, दिस इज, देखिए हम क्रिमिनल काम कैसे कैसे कर रहे हैं, हाउ वी आर डूइंग क्रिमिनल एक्टिविटी अपॉन दिस बॉडी, राइट? सो नाउ सेकेंड थिंग, उल्टी होता है तो फिर उल्टी बंद कर देंगे, है ना? दस्त होगा तो दस्त बंद कर देंगे, कोई भी काम इस शरीर को नहीं करने देंगे। सो हाउ विल दिस बॉडी मिटिगेट द रिस्क? उस रिस्क को कम कैसे करेगा जब आप इसे करने नहीं देंगे? तो व्हाट विल इट डू? ये क्या करेगा? जो आप नहीं कर सकते उस तरफ में अपना रिस्क मिटिगेट करेगा। इंक्रीज ऑफ कोलेस्ट्रॉल, इंक्रीज ऑफ फैट, इंक्रीज ऑफ ट्राइग्लिसराइड, इंक्रीज ऑफ एडिपोज टिश्यू। वो अपना भोजन कलेक्ट करने लग जाता है कि भाई जरूरत पड़ गई तो। ठीक है, जरा ध्यान से सुनिए, आप लोगों ने, यू मस्ट हैव थॉट ऑफ दिस इन अ डिफरेंट टर्म। मैं आपको बिल्कुल अलग रास्ता दिखा रहा हूं, आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि ये कहां जा रहे हैं। सो प्लीज होल्ड फॉर सम टाइम, आई विल टेल यू आप क्या कर रहे हैं इसके साथ में और क्यों वेट बढ़ रहा है और ऐसे कैसे आसानी से कम हो जाएगा, हाउ विल यू रिड्यूस इट, ये भी मैं आपको बताऊंगा और बहुत तरीके से कैसे हो जाएगा, एंड अ लिटिल बिट अबाउट द प्रोग्राम ऑल्सो। सो वेन यू डू नॉट अलाउ दिस बॉडी टू डू समथिंग, द रिस्क ऑफ दिस बॉडी इंक्रीजेस, यस और नो? अगर आप शरीर को कोई काम नहीं करने देना चाहेंगे तो रिस्क बढ़ जाएगा ना, इसका रिस्क बढ़ जाएगा।
देन व्हाट विल इट डू, इट विल गो इनटू अ सर्वाइवल मोड. ये सर्वाइवल मोड में अपने को जिंदा रखने की कोशिश में और आगे जाएगा. वो सर्वाइवल के लिए, व्हाट इज द सर्वाइवल मैकेनिज्म ऑफ ह्यूमन बॉडी? सो देर इज अ कोर, एक दो दो चीजें हैं आपके शरीर के अंदर. सर्वाइवल का जो काम करता है ना, वो काम करता है, इसे कहते हैं एड्रीनल ग्लैंड. ठीक है ना, एड्रीनल ग्लैंड आपके किडनी के ऊपर दो छोटे ग्लैंड है, ये सर्वाइवल का काम करते हैं. ये क्या रिलीज करते हैं? ये स्टीरॉइड्स निकालते हैं. ठीक है, ये स्टीरॉइड्स निकालते हैं. अब देखो, इसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं ताकि पता चले कि व्हाई वी आर नॉट एबल टू मैनेज डिजीज, हम डिजीज कोई भी तरीके का क्यों मैनेज नहीं कर पा रहे. तो देर इज अ हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी एक्सेस, आपका पीछे का मगज है ना, छोटा छोटा पीछे हाइंड ब्रेन, छोटा ब्रेन है, और जो रीढ़ की हड्डी है उसके ऊपर का हिस्सा, वहां पे हाइपोथैलेमस एक जगह होती है. ये ना आपके पूरे शरीर को का सीईओ है, एक तरीके से मैनेजर है, हेड है. यही बताता है कि क्या करना चाहिए शरीर में, क्या नहीं करना चाहिए, यह बताता है. तो जब आप रिस्क बढ़ा देते हैं अपने शरीर का, तो एड्रिनल ग्लैंड की एक्टिविटी बढ़ जाती है. इसे कहते हैं एड्रीनल ओवर एक्टिविटी. एड्रीनल ओवर एक्टिविटी शुरू होता है आपके शरीर में. ठीक है, अब ये एड्रीनल ओवर एक्टिविटी कई तरीके से होता है. जैसे कि आपने दर्द के लिए दवाई खाई होगी ना, तो वो दवाई दो तरीके की होती है. एक को कहते हैं NSAID, नॉन स्टेरॉइडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग, और दूसरे को कहते हैं स्टीरॉइड्स. ये दो तरीके की चीजें आपको खिलाई जाती है. जब भी कोई चीज हाथ से बाहर हो जाता है, आपको दर्द की दवाई सबने खाया होगा ना, दे आर प्रोस्टा, उनको प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर कहते हैं. और दूसरा स्टेरॉइड, जब हाथ से काम निकल जाता है तो आजकल हर चीज में स्टेरॉइड दिया जाता है. ठीक है, ये दो चीजें जब भी आप बाहर से देंगे तो आपका एड्रिनल एक्टिविटी गड़बड़ होता है, यानी रिस्क झेलने की क्षमता शरीर की खराब हो जाती है. पहली बात क्या बताया आपको, पहली बात क्या बताया आपको, कि जब आप छेड़छाड़ करेंगे शरीर के बैलेंस के साथ में, कोई केमिकल डालेंगे तो रिस्क बढ़ जाएगा, कभी रोकेंगे तो रिस्क बढ़ जाएगा. दूसरी बात क्या बताया, जो रिस्क को ठीक करने का मैकेनिज्म है शरीर का, उसको भी काम नहीं करने देते, उसकी क्षमता भी ठीक नहीं है, तो क्या होगा, एड्रिनल ओवर एक्टिविटी होगी. अब ये चीज आप हर जगह पे देख सकते हो कि इसकी वजह से क्या हो रहा है, क्रॉनिक डिजीज बढ़ रहा है. यानी इंफेक्शन वाली बात हम साइड में रखते हैं, अब क्या बढ़ रहा है, डायबिटीज बढ़ रही है. अब क्या बढ़ रहा है, ऑटो इम्यून डिजॉर्डर बढ़ रहा है, थायराइड इज इंक्रीजिंग, कैंसर बढ़ रहा है, जिसका कोई इलाज ही नहीं है. तो हमने इसी को कहते हैं कि अगर रिस्क बढ़ाया और रिस्क झेलने की कैपेसिटी नहीं बढ़ाई, तो सारी दुनिया बीमार पड़ेगी. और आप देख लीजिए, केवल टाइम की बात है, आज कोई बीमार नहीं है तो कल को होने ही वाले हैं. तो आपने एनवायरमेंटल रिस्क बढ़ा दिया, इंटरनल रिस्क बढ़ा दिया बॉडी का, ये दोनों बढ़ा दिया, अब इसको काम नहीं करने दे रहे, तो आप केवल वेट कीजिए, आपको मल्टीपल डिजीज होने वाला. ठीक है, आप केवल वेट करना और कुछ नहीं करना, अभी देखेंगे ये एक डिजीज, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, इस तरीके से आगे चलेगा. नाउ बॉडी एक और काम कर रहा है रिस्क को मिटिगेट करने का, कि वो कह वो सोच रहा है बाकी तो ये काम करने नहीं दे रहे, तो क्यों ना अपना भोजन मटेरियल तो इकट्ठा कर लो, ताकि कभी काम करने दे तो मैं उसको इस्तेमाल कर सकूं. वही फैट है आपके शरीर को, वही फैटी फैटी लिवर. के बारे में एक और बात बता देता हूं, कि वेन यू पुट इन अ केमिकल इन योर बॉडी, इट क्रिएट्स इन्फ्लेमेशन. केमिकल ही अपने आप में इन्फ्लेमेशन क्रिएट करता है. यानी कि अगर आप स्किन पे थोड़ा सा केमिकल डाल दो तो जलन होगी ना, दैट इज इन्फ्लेमेशन. तो आपके लिवर में जब ये जाता है तो उसको भी इन्फ्लेमेशन होता है. थोड़ा फैट लगा दीजिए, पुट अ लिटिल फैट, लिटिल घी, इन्फ्लेमेशन विल गो डाउन, इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगी, जलन कम हो जाएगी. तो लिवर भी तो बेचारा फैट इकट्ठा करके इन्फ्लेमेशन कम कर रहा, आप वो भी नहीं करने देंगे, यू विल टेक सम काइंड ऑफ अ स्टैटिन. तो प्लीज देखिए, मैं आपको केवल ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, द काइंड ऑफ क्रिमिनल एक्टिविटीज दैट वी आर डूइंग अपॉन दिस बॉडी. और ये बॉडी फिर
केवल अपने को बचाने के लिए फैट एक्यूमुलेशन, एडिपोस, इंक्रीज ऑफ एडिपोसाइट्स, इंक्रीज ऑफ कोलेस्ट्रॉल, इंक्रीज ऑफ ट्राइग्लिसराइड, केवल यही कर पा रहा है। ठीक है, अब उसको दूसरा ट्विस्ट देते हैं। थोड़ा सा बताया मैंने, ये बहुत डायर, बहुत खराब सिचुएशन है, इट्स अ वेरी वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन। तो ये आप समझें कि वी आर मिसिंग लॉट ऑफ थिंग्स, नॉट वन और टू थिंग्स, वी आर मिसिंग लॉट ऑफ थिंग्स इन आर करंट अप्रोच टू हेल्थ एंड डिजीज। जो अभी हमारा हेल्थ और डिजीज के लिए अप्रोच है ना, उसमें बहुत सारे मिसिंग पार्ट्स हैं, और ये सारी दुनिया बीमार हो जाएगी अगर आज हमने अपना पर्सपेक्टिव नहीं बदला तो। सो लेट्स गेट बैक टू वेयर आई स्टार्टेड विथ। मैंने शुरुआत कहां से किया था? श्लेष्म शुद्धि, अप्रोप्रिएट यूज ऑफ वॉट एवर यू पुट इन योर बॉडी एंड अप्रोप्रिएट यूज ऑफ वॉट एवर इज देयर इन द बॉडी एज अ स्टॉक, एज अ रिजर्व। हाँ, इसको कैसे हम देख सकते हैं, इसको कैसे हम ठीक करें। अच्छा, इसके पहले एक और चीज मैं बता दूं, शुड आई टेल यू वन मोर थिंग? हाउ डू यू मिटिगेट द रिस्क? अपने शरीर पे कोई रिस्क अगर आपको आता है तो हाउ डू यू मिटिगेट द रिस्क, कैसे आप उस रिस्क से बचाते हैं अपने आप को? जरा एक्सपेरिमेंट करें, करके देखें, आप ये एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर कर सकते हैं। टेल समबडी टू हिट यू हार्ड, किसी को बोलिए कि आपको थोड़ा जोर से मारे, मुक्का मारे, तो आपको वो मुक्का जो है, वो जो हिट लगेगा आपको, दैट इज अ रिस्क, वो रिस्क है ना। सो हाउ डू यू, व्हाट डू यू डू टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ फ्रॉम इट? उससे बचने के लिए आप करते क्या? क्या आप अपने शरीर को टाइट कर लेते हैं? डू यू टेंस योर बॉडी टू मिटिगेट द रिस्क? क्या आप टाइट कर लेते हैं उससे बचने के लिए? और टाइट करने के लिए आप क्या करना, व्हाट डू यू डू टू टेंस योर बॉडी? यू होल्ड योर ब्रेथ एंड टेंस योर बॉडी, यस और नो? आप सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने शरीर को, ताकि आपको वो जो चोट है वो कम लगे, हाँ या ना? तो हाउ डू यू मिटिगेट द एक्सटर्नल रिस्क? बाय होल्डिंग द ब्रेथ। एक और एग्जांपल लें, लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल। सो यू आर वॉचिंग अ हॉरर मूवी, आप एक बहुत डरावनी सी मूवी देख रहे हैं, एंड सडनली अ वेरी हॉरर सीन इज अबाउट टू कम, एक ना बहुत खतरनाक सीन आने वाला है, आपको पता, अंदाजा लग जाता है। व्हाट डू यू डू, आप क्या करते हैं? आपकी सांस रुकती है, आप सांस रोक लेते हैं और देखते नहीं वहां पे, ऐसे आंख के आगे हाथ रख के सांस रोक लेते हैं, यस और नो? यस और नो? अच्छा, और एक एग्जांपल लेते हैं, आई कीप ऑन गिविंग यू एग्जांपल्स, लेट्स डू सम एक्सपेरिमेंट। आप लोग बहुत समझदार लोग हैं, ये ना सोचें कि जो कहीं जाके जिसने कुछ थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है वो समझदार है, नहीं, पढ़े लिखे लोग इतने समझदार नहीं होते। दिस इज अ रिसर्च ऑफ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, 25 साल की एजुकेशन में 70% इंटेलिजेंस खत्म हो जाता है, तो आप लोग ज्यादा समझदार हैं, ठीक है ना? तो और एग्जाम्पल लेते हैं, यू मस्ट हैव टेकन सम इंजेक्शन, इंजेक्शन लिया होगा कभी ना कभी, इंजेक्शन लगाया ना आपको, और आप देख रहे हैं और वो डॉक्टर इंजेक्शन देने वाला है, और फिर वो मतलब सुई अंदर जाने वाली है, उस समय क्या होता है? व्हाट हैपेंस, व्हाट हैपेंस? सांस रोक लेते हैं, ये आपने शायद ऑब्जर्व नहीं किया होगा, मगर आप देखेंगे कि आप सांस रोक लेते हैं। यू होल्ड योर ब्रेथ, यस और नो? यू होल्ड योर ब्रेथ, है ना? घबरा गए, बहुत घबरा जाते हैं कभी, एंजाइटी हैपन्स, डू यू नो योर ब्रेथ गेट्स हेल्ड, सांस रुकती है। बहुत खतरनाक न्यूज सुना आपने, कहीं से बहुत खराब समाचार आ गया, आपकी सांस रुकने लग जाती है, आप रोते हैं जब, उस समय आपका गला भर जाता है, आपकी सांस रुकने लग जाती है। इतने सारे इंसिडेंट्स, रिस्क मिटिगेटिंग इंसिडेंट्स आपने देखे अपने लाइफ में, यू हैव सीन इन लाइफ, हाउ डू यू मिटिगेट दैट रिस्क? बाय होल्डिंग योर ब्रेथ एवरी टाइम इट हैपेंस, यस और नो? अगर गाड़ी में ट्रैवल कर रहे हैं, एक व्हीकल में अगर ट्रैवल कर रहे हैं खड़े होकर, बस में, और आपने एक रॉड पकड़ रखा है, खंबा पकड़ के रखा है, और वो ऊबड़ खाबड़ जगह से जाती है, तो आपका होल्ड टाइट हो जाता है कि नहीं हो जाता? होल्ड टाइट होता है कि नहीं होता? पकड़ लेते हैं ना, जोर से पकड़ते हैं कि नहीं पकड़ते? अगर आप एक
टू व्हीलर में ट्रैवल कर रहे हैं, पीछे यू आर सिटिंग एट द बैक एंड देर इज अ लिटिल हेयर एंड देयर, यू होल्ड द पर्सन टाइट और यू नॉट, अब टाइट पकड़ लेते हैं ना, एक्चुअली आप देखेंगे तो टाइट पकड़ने के लिए आप सांस रोक लेते हैं, ठीक है ना, यू होल्ड योर सेल्फ टाइट। तो एक तरीका ये जानने के लिए कि आपका व्याधिक क्षमत्व, रिस्क को झेलने की कैपेसिटी कितनी है, एक तरीका मैं आपको बता रहा हूं, वन वे टू नो कि आपके शरीर में फैट यूज होगा कि नहीं होगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। इफ देर इज एक्सेसिव फैट इन योर बॉडी और नॉट, वॉट विल इट, हाउ विल यू चेक कि आपका वे अपना फैट को यूटिलाइज करने की कैपेसिटी कम है कि ज्यादा है, आप अपनी पकड़ को देखें। इफ यू आर एबल टू टेंस योर बॉडी अलॉट, अगर अपने शरीर को टाइट कर सकते हैं, अगर अगर अपने आपकी पकड़ बहुत अच्छी है, तो आपका झेलने की क्षमता भी बहुत अच्छी है, आपकी इम्यूनिटी भी बहुत अच्छी है, द स्ट्रेंथ ऑफ होल्ड ऑन योर बॉडी इज एन इंडिकेटर ऑफ योर इम्यूनिटी, इज एन इंडिकेटर ऑफ अ लार्जर स्कोप, आई एम सेइंग व्याधि क्षमत्व। ये अगर आप बढ़ाते हैं, इफ यू इंक्रीज व्याधि क्षमत्व, यू विल डू श्लेष्म शुद्धि, यू विल इंक्रीज इम्यूनिटी, यू विल इंक्रीज द फंडामेंटल स्ट्रेंथ ऑफ योर बॉडी, यू विल इंक्रीज द ऑर्गन फंक्शन ऑफ योर बॉडी एंड द ऑर्गन स्ट्रेंथ ऑफ योर बॉडी, यू विल इंक्रीज द होम्योस्टैसिस ऑफ योर बॉडी। अब एक नया वर्ड बोल दिया, होम्योस्टैसिस, होम्योस्टैसिस, बिकॉज ऑफ होम्योस्टैसिस देयर इज एवरीथिंग इन बैलेंस इन योर बॉडी। तीन चीजों को होम्योस्टेसिस चाहिए आपके बॉडी के अंदर, तीन चीजों का बैलेंस चाहिए, ठीक है, केमिकल होम्योस्टेसिस, ऑस्मोटिक होम्योस्टेसिस एंड थर्मो होम्योस्टेसिस, तीन चीज बताया। देखिए देखिए, ये अंग्रेजी बोलने से कोई समझदार नहीं हो जाता, सो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इन अ डिफरेंट मैनर, प्रेशर, टेम्परेचर एंड मटीरियल, कफ पित्त वात, ओजस तेजस वर्चस, यही बताया मैंने, तो ये तीनों का ही बैलेंस आपको लाना पड़ेगा, तभी व्याधि क्षमत्व बढ़ेगा। यही तीन चीजों का होम्योस्टेसिस बैलेंस लाएंगे तभी आपका इम्यूनिटी भी बढ़ेगा, तभी आपका फैट का रिडक्शन भी होगा, डिजीज का रिकवरी भी होगा, स्ट्रेंथ गेन भी होगा, एंटी एजिंग भी होगी, एंटी एजिंग भी होगी। Now, I have just told you one way to check. There are other ways to check. I have told you only one way. पकड़ मैंने बोला ना, केवल एक ही तरीका है पकड़। मेंटली किसी को इश्यू भी होगा तो भी उसकी पकड़ ज्यादा होती है। समझिए, आप एक ही चीज पे निर्भर ना करें। आई एम जस्ट टेलिंग यू जस्ट वन थिंग, इफ देर इज अ मेंटल इश्यू पेशेंट, अगर उसकी पकड़ ज्यादा है तो दैट इज नॉट एन इंडिकेशन ऑफ व्याधि क्षमता। तो ये बैलेंस आपको करके चलना पड़ेगा। अच्छा, इसको कैसे बढ़ा सकते हैं, हाउ कैन वी इंक्रीज, एक तरीका मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताता जा रहा हूं कि एक्सटर्नली यू सी यू होल्ड योर ब्रेथ टू मिटिगेट रिस्क। आप किसी भी तरीके का एक्सटर्नल रिस्क मिटिगेट करते हैं तो आपकी ब्रेथ होल्ड करते हैं, यानी अगर इफ यू इंक्रीज द ब्रेथ होल्ड कैपेसिटी, यू विल सी यू विल मिटिगेट रिस्क वेरी इजिली, एंड द फैट प्रपोर्शन, आपके शरीर में फैट की जो क्वांटिटी है वो यूज होने लग, उसकी शुद्धिकरण होने लग जाएगा, यूज होने लग जाएगा। अनदर एग्जाम्पल, इसी को मैं थोड़ा सा इलाबोरेट करके आपको समझाने की कोशिश करता हूं। इफ यू होल्ड योर ब्रेथ फॉर सम टाइम अकॉर्डिंग टू योर कैपेसिटी फॉर अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम, से एग्जाम्पल 15 मिनट, 15 मिनट तक आपने बीच बीच में सांस को रोकते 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 ऐसे किया, देन वॉट विल यू सी इमीडिएटली, वॉट विल सी इंक्रीज इन द टेम्परेचर ऑफ योर बॉडी, आपको पसीना आ जाएगा विदाउट डूइंग एक्सरसाइज। सो एज आई सेड, थर्मो रेगुलेशन और टेम्परेचर बॉडी का आपको बढ़ाना पड़ेगा टू यूटिलाइज फैट, यस और नो, उसके लिए आप एक एक्सरसाइज करते हैं ना, खूब जोर लगा के एक्सरसाइज करते हैं तो फिर थोड़ा फैट कम होता है,
मगर मैं तो आपको बैठ के ही फैट यूटिलाइज करने का तरीका बता रहा हूं विदाउट डूइंग एनी एक्सरसाइज, बाय जस्ट डूइंग कुंभक यू इंक्रीज थर्मो रेगुलेशन फैक्टर और थर्मो रेगुलेटिव इंडेक्स ऑफ योर बॉडी, शरीर में टेम्परेचर बढ़ाने की क्षमता आपकी जैसे ही बढ़ती है आपका फैट कम होना शुरू हो जाएगा। एनी बडी हु डज कुंभक फॉर अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम टिल द व्याधिक क्षमत्व हैज इंक्रीज कैन नॉट गेन वेट, कैन नेवर गेन वेट। आई वॉज मोर देन 107 kgs, मैं 107 किलो से भी ज्यादा था। तो पहली चीज, इफ योर बॉडी टेम्परेचर, इफ योर टेम्परेचर रेगुलेशन मैकेनिज्म ऑफ योर बॉडी इज हाई, यू कैन नॉट हैव एक्सेसिव फैट इन योर बॉडी, इट विल गेट यूटिलाइज, उसका इस्तेमाल हो जाएगा। तो आपको कुंभक कैपेसिटी बढ़ाने से थर्मो रेगुलेशन भी होता है। सेकेंड थिंग अपार्ट फ्रॉम दिस, यू नो फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फैट और एनी मटीरियल इन द बॉडी देर इज अ सर्टन ऑस्मोटिक प्रेशर विच इज नीडेड। आजकल उसको हम ब्लड प्रेशर बोलते हैं, देर इज नथिंग कॉल्ड जस्ट ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर जैसी चीज कुछ कुछ भी नहीं होती और किसी को भी मालूम नहीं है कि ब्लड प्रेशर होता क्या है, नहीं तो वो ठीक कर देते हैं, पर हम लोग ठीक कर देते हैं ब्लड प्रेशर। हाउ? बाय कुंभक। अपने शरीर के अंदर आप प्रेशर कैसे बढ़ाएंगे? सो आई विल गिव यू अनदर एग्जांपल, एक और एग्जांपल। उल्टी किया होगा सबने, यू मस्ट हैव प्यूक्ड, उल्टी किया होगा सबने, कभी ना कभी तो किया होगा। उल्टी करने से पहले क्या होता, व्हाट हैपेंस? फॉर थ्रोइंग आउट यू नीड अ सर्टन प्रेशर इन द बॉडी, बॉडी के अंदर प्रेशर चाहिए एंड बॉडी होल्ड्स ब्रेथ, सांस रुकती है वो प्रेशर बनाने के लिए एंड देन यू प्यूक आउट, फिर उल्टी होती है आपके। छींक मारी है किसी ने? हैव यू स्नीज, छींक मारा है? क्या छींक मारने से पहले सांस रुकती है? डू यू होल्ड योर ब्रेथ बिफोर? देखिए ऑब्जर्व ही नहीं किया आपने। इतनी सारी चीजें कर रहे हैं और आपको लगता है कि किसी किताब को पढ़ के आपको ज्ञान मिल जाएगा, गूगल में मिल जाएगा, यूट्यूब में मिल जाएगा। अरे नहीं, ज्ञान तो यहां पे है, लाइफ इज हैपनिंग हियर, यू मस्ट ऑब्जर्व इट एंड देन ओनली यू विल गेट अ सॉल्यूशन। अच्छा, कॉन्स्टिपेशन हो गया एंड यू वांट अ रिलीफ, है ना, थ्रो बाहर नहीं निकल रहा तो जोर लगाते हैं कि नहीं सांस रोक के? सबने किया होगा कि नहीं किया होगा, वो भी सांस रोक के करते हैं। दैट मीन्स इफ यू इफ देर इज समथिंग टू ट्रेवल इन साइड योर बॉडी, अगर शरीर में कोई चीज ट्रेवल करना है तो आपको एक प्रेशर चाहिए। प्रेशर कम हो जाए ना किसी का, आस्क अ पर्सन हु हैज लो बीपी, वो किसी को पकड़ भी नहीं पाएगा, उसकी पकड़ ही कमजोर हो जाएगी। तो बॉडी में कोई चीज फ्लो कराने के लिए भी प्रेशर चाहिए और प्रेशर बनाने के लिए सबसे आसान तरीका क्या है? ब्रेथ होल्ड। अंदर बॉडी का प्रेशर बनाए तो ब्रेथ होल्ड करके प्रेशर बना सकते हैं ना? हाँ या ना? और कोई तरीका है क्या? कोई और तरीका नहीं है, कोई और तरीका नहीं है। तो जब हम श्लेष्म शुद्धि कर रहे हैं तो हाउ डू वी डू श्लेष्म शुद्धि? बाय पित्त एंड वात बैलेंस और ओजस वर्धन कह सकते हैं। श्लेष्म शुद्धि को हम क्या कर सकते हैं? ओजस वर्धन। ओजस वर्धन क्या, अगर आपको लगता है कुछ खा लो तो ओजस वर्धन हो जाएगा, खाने से कोई बीमारी ठीक नहीं होती और आपको लगेगा भी नहीं, क्योंकि लगने के लिए आपका पित्त और वात पक्ष सही होना चाहिए, तेजस और वर्चस सही होना चाहिए, तब जाके ओजस बनेगा, है ना। आग जलनी चाहिए, प्रेशर होना चाहिए, तब उपमा बनेगा। वापस से घूम फिर के वहीं आ जाइए, आपको समझ में आएगा। तो अपने शरीर का श्लेष्म शुद्धि के लिए क्या करेंगे? यू विल हैव टू रेगुलेट और इंक्रीज द टेम्परेचर इंडेक्स एंड प्रेशर इंडेक्स ऑफ योर बॉडी। आपके प्रेशर और टेम्परेचर को इंक्रीज और डिक्रीज यानी झेलने की क्षमता क्षमता कैपेसिटी आपकी बढ़नी चाहिए एंड देन श्लेष्म शुद्धि कैन हैपन, नॉट अदरवाइज, कोई और तरीका नहीं है। नाउ बिकॉज ऑफ दैट यू विल सी योर इम्यूनिटी विल इंक्रीज, बिकॉज ऑफ दैट योर ऑर्गन स्ट्रेंथ विल इंक्रीज, बिकॉज ऑफ दैट यू विल बी एबल टू रिकवर फ्रॉम डिजीज वेरी फास्ट, हाँ, रिहैबिलिटेशन विल हैपन, एंटी एजिंग विल हैपन। फैट तो इस्तेमाल होगा तभी होगा ना ये सब। सो श्लेष्म शुद्धि, हाउ वी आर गोइंग अबाउट डूइंग श्लेष्म शुद्धि? बाय यूजिंग कुंभक टू इंक्रीज व्हाट इज कॉल्ड एज
तेजस एंड वर्चस, दो फैक्टर बताए, श्लेष्म या ओजस को बढ़ाने के लिए कैसे बढ़ा रहे, बाय इंक्रीजिंग द तेजस एंड वर्चस फैक्टर, वी आर इंक्रीजिंग द ओजस फैक्टर एंड यू विल सी जो भी कुंभक कर रहा है इसको हम क्या कहें, त्रिकाग्नि संस्कार, इसको क्या कहें, इस प्रोसेस को क्या कह रहे हैं, त्रिकाग्नि संस्कार. सो वी आर टीचिंग यू त्रिकाग्नि कुंभक क्रिया एज वन पार्ट ऑफ इट. तीन चीजें आपको सिखाएंगे इसमें प्रोग्राम में, द फर्स्ट थिंग दैट विल टीच यू इज त्रिकाग्नि कुंभक क्रिया, द सेकेंड पार्ट दैट विल टीच यू इज सर्वांग हठ कुंभक, विच इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स एवरी ऑर्गन ऑफ योर बॉडी. तो ये ना, ये ओवरऑल हेल्थ प्रोग्राम है. सो इट विल इंक्रीज द कैपेसिटी ऑफ योर लिवर, देयर बाय रिड्यूसिंग फैटी लिवर, लिवर सिरोसिस, लिवर लिवर के इश्यूज को खत्म करेगा, हार्ट को स्ट्रॉन्ग करेगा, इट विल बिल्ड अप कॉन्फिडेंस, बूस्ट अप कॉन्फिडेंस एंड बूस्ट अप हार्ट स्ट्रेंथ, इंक्रीज व्हाट यू कॉल एज द ब्लड रेगुलेशन, ब्लड प्रेशर रेगुलेशन फैक्टर ऑफ योर बॉडी, आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने के फैक्टर को बढ़ाएगा. इट विल एनहांस द किडनी कैपेसिटी, किडनी की कैपेसिटी को वो इंक्रीज करेगा, तभी जो खराब चीजें हैं आपके शरीर से बाहर जाती है, श्लेष्म शुद्धि में जो भी खराब चीजें बनेगी वो थ्रू आउट करने का भी, डाइजेशन कैपेसिटी, इट विल इंक्रीज द हंगर इंडेक्स, द राइट हंगर इंडेक्स ऑफ योर बॉडी, सही भूख, अगर आपको खूब भूख लगती है ना आपको फैट नहीं हो सकता, मालूम है इस बात का, आपके अंदर फैट नहीं हो सकता, खूब भूख लगती है लेकिन आप भूख लगने ही नहीं देते, वैसे ही खा लेते हैं, टाइम पे खाते हो ना तो बीमारी हो रही है, भूख लगने पे खाएंगे तो बीमारी नहीं होगी. सो हंगर फैक्टर को भी इंक्रीज करेगा, देयर बाय डाइजेस्टिंग, डाइजेस्टिव प्रोसेस जो है, डाइजेस्टिंग एनीथिंग विच इज केप्ट एज डॉर्मेंट इन योर बॉडी, कोई फैट अगर डॉर्मेंट है तो उसको डाइजेस्ट करने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी आपके, ठीक है ना. तो ऑर्गन की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए सर्वांग हठ कुंभक है. एंड द थर्ड थिंग इज इट विल ऑल्सो, वील ऑल्सो एंश्योर दैट यू बिकम स्ट्रांग इन योर बॉडी. जैसे आपका ऑपरेशन हुआ, जैसे आपको न्यूरो मस्कुलोस्केलेटल डिजीज है, स्पेशली न्यूरो मस्कुलोस्केलेटल डिजीज, सो एंड देर इज एन एपिसोड, एक रिस्क एपिसोड आ गया, हॉस्पिटलाइज हो गए, तो वापस आके आप अपने शरीर को वापस से एफिशिएंट एंड स्ट्रांग कर पाए उसके लिए करला कटाई, करला कटाई का एक बहुत सिंपल प्रोसेस, एनीबडी कैन डू इट. करला कटाई इज अ वेरी वास्ट प्रोसेस, ये बहुत एक साउथ इंडियन मार्शल आर्ट में अभी भी संभाल के रखा है इसको, नॉट इन द राइट फॉर्म, नॉट इन द ओरिजिनल फॉर्म, बट यस इन मेजरली इट हैज बीन केप्ट एज इट इज. तो करला कटाई एक ऐसी चीज है जिससे कि बॉडी का ब्यूटिफिकेशन होता है, योर फैट विल बी यूटिलाइज बट योर प्रोपोर्शन विल कम आउट, आपका प्रोपोर्शन बहुत अच्छा बन जाएगा, यानी आप शरीर से खूब सारा एक्टिविटी ले सकते, काम ले सकते हो, जैसे जवानी में खूब शरीर से काम ले सकते थे ना, अगेन यू कैन यूज योर बॉडी टू डू लॉट ऑफ एग्रेसिव एक्टिव, इवन एग्रेसिव एक्टिविटी, आपका बॉडी का प्रोपोर्शन भी आता है करला कटाई से. एंड देर इज अ मूवमेंट विथ सर्टन वेट, वेट के साथ में एक छोटा सा मूवमेंट आपको सिखाएंगे, वेरी शॉर्ट प्रोसेस, छोटा सा प्रोसेस है, इफ यू डू इट रेगुलरली इट विल हैव अ ह्यूज इंपैक्ट ऑन योर फिजिकल स्ट्रेंथ एंड एंटी एजिंग फैक्टर, एंटी एजिंग भी होता है इससे, ठीक है. तीन चीजें आपको सिखा रहे हैं बट एवरीथिंग हैज अ बेसिस कोर एज कुंभक. हाँ, ये तीनों चीजें, त्रिकाग्नि संस्कार, सर्वांग हठ कुंभक, करला कटाई, तीनों में ही कुंभक बेस है, कुंभक के बगैर हम नहीं कर रहे ये सब, क्योंकि कुंभक के बगैर ये हो नहीं सकता. बाकी जगह करला कटाई को किया जा रहा है, नॉट विथ कुंभक, करला कटाई में वेट को इस्तेमाल किया जाता है जस्ट टू डू कुंभक, बट विल यूज प्योरली कुंभक टू डू करला कटाई, दिस इज समथिंग वेरी यूनिक, है ना. तो दुनिया में अपने तरीके के यूनिक प्रोसेस, बिल्कुल इकलौते प्रोसेस, और कोई ऐसा नहीं है, विल टीच यू इन 40 days, 40 दिन के अंदर आपको ये चीजें हम सिखाएंगे, इफ यू डू प्रैक्टिस इट सो यू विल री बेनिफिट, लाइक वेट रिडक्शन तो होगा, इफ यू आर डूइंग कुंभक, लेट मी अगेन गारंटी दिस, इफ यू आर डूइंग कुंभक एंड योर व्याधि क्षमत्व हैज इंक्रीज, विच टेक्स अप्रोक्सीमेटली 3 to 6 months फॉर पीपल, फ्रॉम पीपल टू पीपल,
ज्यादा प्रॉब्लम है किसी को, ज्यादा क्रॉनिक डिजीज है, देन इट विल टेक 1 ईयर टू 3 ईयर। बट सोचिए आप अगर 3 साल के अंदर अपने सिचुएशन, द स्टेट ऑफ योर बॉडी बिकम सच कि आपकी बीमारियां सारी ठीक हो जाती हैं और आगे चल के कोई बीमारी नहीं आए आपके, ऐसा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? इज देयर एनी अदर वे थ्रू विच यू कैन डू दिस? नो, यू कांट डू दिस थ्रू एनी अदर वे। अच्छा भोजन खाना तो ठीक है, बट फूड विल नॉट इंक्रीज योर व्याधिक क्षमता है। तो आपको क्या वो च्यवनप्राश खा के आपकी इम्यूनिटी मजबूत हो जाएगी? नहीं साहब, ऐसा काम नहीं करता, ऐसा ऐसी चीजें नहीं होती। थोड़ा बहुत इंपैक्ट जरूर पड़ेगा इफ यू हैव स्ट्रेंथ इन योर बॉडी, थोड़ा बहुत इंपैक्ट पड़ेगा, बट इन अ लॉन्ग टर्म, साल भर च्यवनप्राश खाएंगे तो थोड़ी इम्यूनिटी बढ़ेगी, लेकिन व्याधिक क्षमता बढ़ाएंगे तो एक हफ्ते में आपकी इम्यूनिटी डबल हो सकती है। सो दिस इज अ मिसिंग पार्ट दैट वी मस्ट फोकस अपॉन, एंड इट्स अ दिस प्रोग्राम इज अ कंप्लीट रिहेबिलिटेशन, रिकवरी, रिजुवनेशन प्रोग्राम, है ना? तो ये बड़ा स्कोप है इसका, रिहेबिलिटेशन, रिकवरी, रिजुवनेशन। किसी को अगर मेंटल एपिसोड भी है, एनी काइंड ऑफ मेंटल इश्यूज, स्ट्रेस, डिप्रेशन, बाइपोलैरिटी, स्किजोफ्रेनिया, दोज काइंड ऑफ थिंग्स, अगर ADHD इस तरह की चीजें भी हैं, सो यू विल सी दैट यू आर द मोमेंट वी इंक्रीज द व्याधिक क्षमत्व, द मेंटल इश्यूज एक्चुअली कोलैप्स डाउन, वो चीजें एकदम ठीक हो जाती है। सो द कोर थिंग इज व्याधिक क्षमत्व बढ़ा के व्हाट वी आर डूइंग श्लेष्म शुद्धि, श्लेष्म शुद्धि कर रहे हैं, एंड दैट इज हाउ वी विल अचीव ऑल दोज रिजल्ट दैट आई हैव सेड। ठीक है, तो दिस इज ऑल अबाउट अमेधा, और इसको शॉर्ट में हमने क्या बोला? हमने कहा अमेधा, ताकि आप प्रोनाउंस कर पाए। लंबे लंबे वर्ड बोलेंगे तो नहीं प्रोनाउंस कर पाएंगे, मगर व्हाट इज दिस प्रोग्राम? द प्रोग्राम इज अमेधा। किसके लिए जरूरी है? सबके लिए जरूरी है इस वक्त तो, है ना? सबके लिए जरूरी है, बट आप अपने अपनी प्रॉब्लम देखिए और उसके हिसाब से देखिए कि ये आपको, ये कोर थिंग है, ये आपको करना चाहिए। टेक अ डिसीजन, इफ यू टेक अ डिसीजन टुवर्ड्स योर लाइफ, यू विल सी यू कैन गो टुवर्ड्स हेल्थ एंड हैप्पीनेस। सो आई विल स्टॉप हियर, यहां पे मैं रुकूंगा। बाकी द टीम विल टेक यू फॉरवर्ड। Thank you so much for listening to Swamiji patiently. Now I would like to request Vinita ma'am to please share her journey of Amida. Vinita ma'am, am I audible? We have Vinita two ma'am? Vinita, ma'am. Vinita and one is Vinita Awasthi, ma'am. Awasthi, ma'am. Vinita ma'am, am I audible? Now I would like to request Vinita ma'am to please share her journey of Amida. Vinita ma'am? Vinita Yes, Awasthi ma'am? Yes, yes. Can you switch on your video ma'am? Yes, my video is on. I'm here. Okay, okay. Thank you so much, Vinita ma'am, for joining us tonight. Yes, Vinita ma'am. Vinita ma'am, you can start. Can we please check? Is there some problem in the from Vinita ma'am's end? Because we can't hear anything. विनीता मैम, आप सुन पा रहे हैं? प्लीज अनम्यूट आप कर लीजिए। ओके यस ओके नाउ आई कैन। हेलो एवरीवन। ओके यस मैम, यू आर ऑडिबल। ओके थैंक यू सो मच। माय नेम इज विनीता एंड आई एम इन
Bhopal, Madhya Pradesh. I have joined this Ameda, that's Leshma Shuddhi Kriya, in last month and just completed the batch 15 days before. And the team, Swamiji, they all are very, very efficient. They are very, very good teacher. And the journey was with the Ameda, with the Leshma Shuddhi Kriya, was very beautiful. And also, I want to share my energy experience. I have felt very energetic after attending this program. Before, I was I'm also in the health field, but I was feeling little low in energy. But as soon as we started the program, so the energy level was very high. And the teacher, they are very, very efficient. And we enjoyed all over the journey. And the energy is very good. Now also I am feeling energetic, and as soon we practice, we start practicing, and day by day they include new things, and जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे नए एक्सपीरियंस नई नई चीजें होती जाएंगी. तो ये जो प्रोग्राम है बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन किया हुआ है और सभी को इसे एक बार करके देखना चाहिए. करेंगे क्योंकि हम सभी श्वास लेते हैं श्वास छोड़ते हैं और उसी के ऊपर जैसे अभी स्वामी जी ने एक्सप्लेन किया कि कुंभक है हमारा और कुंभक लगा के हम उससे अपना एनर्जी को पावर को बढ़ाते हैं. तो बिल्कुल वैसे ही एज सून एज वी विल ग्रो इन द प्रैक्टिस वी विल प्रैक्टिस बाय सेल्फ अपनी प्रैक्टिस करेंगे जो इंस्ट्रक्शन हमें दिए जाते हैं वैसे हम करेंगे तो डेफिनेटली हमें बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं. तो जब हमारे साथ में हम बैच कर रहे थे तो बहुत सारे लोगों ने उसी समय पर मे बी दे आर हियर फॉर टेस्टिमनी वो बताने के लिए आए भी होंगे तो बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट्स उस समय पर उनको सभी को मिले थे. जैसे हमने अपने अंदर महसूस किया कि एनर्जी बहुत अच्छे से लग रही थी. लगता था कि नहीं जैसे प्रोग्राम चालू होगा हमें वहाँ जाके बैठना है और कुछ मेंटल इश्यूज थे जो सॉर्टेड आउट हुए हैं इस दौरान कि जहाँ पर थोड़ा सा एक लो लगने लग गया था तो पावर आता है जनरेट होता है एंड वी फील एनर्जेटिक वी फील हैप्पी We feel okay, again we are recharged. एक तरह से हमारी बैटरी रिचार्ज हो जाती है और आगे करते रहेंगे तो we will feel really blessed. जो हमारे pains हैं जो issues हैं वो खत्म होंगे. ये एक लर्निंग प्रोग्राम है आप यहाँ पे लर्न करते हैं. बहुत अच्छे से टीचर्स हैं और सब अच्छे से सिखाते हैं. एक एक चीज को एक्सप्लेन किया जो हमारी टीचर थी उस टाइम पे रंजना मैम. तो जितने भी क्वेश्चंस हमारे आते हैं भले हम रिपीटेडली 10 बार पूछेंगे 15 बार पूछेंगे तो एवरी टाइम शी वाज रेडी टू गिव अ करेक्ट आंसर रिपीटेड आंसर. कभी उनके साथ में ये नहीं हुआ कि उन्होंने किसी को ना बोला हो या बताया हमने आपको पहले बता चुका है. एवरी टाइम उसी तरीके से जैसे हम फर्स्ट टाइम सीख रहे हो बिल्कुल बच्चों की तरह ट्रीट करके और सबकी फैसिलिटी. अगर किसी को कुछ दिक्कत है चेयर में नीचे बैठने को कुछ प्रॉब्लम है तो उन्हें चेयर पे कैसे बैठ के करना है. तो इस तरीके से ये पूरा प्रोग्राम डिजाइन है. एंड माय जर्नी वाज अमेजिंग एंड माय एनर्जी इज अमेजिंग माय मेंटल इश्यूज आर सॉर्टेड आउट एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड. अभी भी प्रैक्टिसेस हमारी चल रही हैं उसमें और जो हमें सिखाया है हमारे पास में है उसके साथ में हम अभी अपनी प्रैक्टिस चालू करके रखे हुए. एंड थैंक यू सो मच एंटायर टीम एंड दैट वॉज ऑल माई एक्सपीरियंस. थैंक यू सो मच. Thank you so much, Vinita ma'am, for joining us tonight. So I would now like to request Anilji to please share the program details with the participants. Yes, just give me a few seconds and I'll share my screen. Okay. रचना जी आप देख पा रहे हैं मेरी स्क्रीन? यस. ओके थैंक यू. ऑलराइट सो लेट्स गेट टू नो अबाउट द प्रोग्राम डिटेल्स. जल्दी से जानते हैं प्रोग्राम डिटेल्स कैसे हैं डेट्स क्या हैं टाइमिंग क्या है एंड फीस क्या है. दैट्स द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट जिसके लिए ज्यादातर लोग वेट करते हैं. लेट्स सी फर्स्ट ऑफ ऑल This is the guided program conducted online by Zoom on the Zoom app by trained Kumbhak mentors. ये एक guided program है जो under supervision करवाया जाता है Zoom application के ऊपर जो आपके device में चाहे mobile हो या laptop में हो उसके ऊपर ये Zoom app
आप इंस्टॉल करते हैं, और ये जो वेबिनार आप अटेंड कर रहे हैं दैट इज ऑल्सो ऑन जूम. तो अगर आप ये वेबिनार अटेंड कर पा रहे हैं तो आप ये ट्रेनिंग भी क्लासेस भी अटेंड कर पाएंगे. और ये कुंभक मेंटर्स होते हैं जो स्वामी जी द्वारा ट्रेंड होते हैं, वो आपकी क्लासेस को कंडक्ट करवाते हैं. प्रोग्राम ओवरव्यू, 6 वीक्स का प्रोग्राम, 18 लाइव क्लासेस होंगी, 3 क्लासेस एवरी वीक. प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन, we will talk about it, what exactly this is. ये प्राण शक्ति डायग्नोसिस होता क्या है, रूट कॉज मतलब बीमारी की जड़ पता लगाने के लिए, आपका जो फैट गेन हो रहा है या वेट गेन हो रहा है उसका रीजन क्या है, तो ये प्राण शक्ति डायग्नोसिस के थ्रू होता है. इट्स अ यूनिक डायग्नोसिस. देन 1 कस्टमाइजेशन क्लास, इसके बारे में भी हम बात करेंगे. कस्टमाइजेशन क्या है, वॉट इज दिस कस्टमाइजेशन. बैच 05 is starting on 15th June, which is Thursday at 7 AM. Morning का बैच होगा. हर महीने हम 2 batches start करते हैं. So, एक evening का, एक morning का. ये जो 15 जून को शुरू हो रहा है वो 7 बजे सुबह का बैच. Then these are the timings again. 7 AM, class days, Thursdays and Saturday. These will be the first 2 classes. After that, next week onwards, the classes will be on Monday, Wednesday and Friday. We'll share all the details in WhatsApp, in the WhatsApp group and in the chat here also. So, ye hum sare details share karenge, to aapko yaad rakhne ki zarurat nahi. What is the class experience like? These are live sessions. Jaisa ki aap samajh chuke honge, ye live sessions hote hain Zoom application ke upar. Mentors watch all the participants. Lot of people ask us, how will they know if they're doing the kriyas correctly or not? So that's the reason you have to keep your cameras on, so that our mentors can watch you and give you feedback there and then. Aapko camera on rakhna hota hai classes mein, taki hamare mentors aapko dekh paye aur aapko correct kar paye. Agar aap theek nahi kar rahe hain kriyaon ko, to aapko correct kar payenge. Then written instructions are given in English and Hindi. Hindi और English दोनों में लिखित निर्देश दिए जाते हैं. Session recording, यानी कि class की recording available कराई जाती है. आप एक app download करेंगे जिसके अंदर सभी पुरानी classes होंगी, वो मिल जाएंगी. All the classes are recorded and made available to all the participants. So even if you miss any class, there's nothing to worry about. आप recording देख सकते हैं. There'll be a lot of extra things that will be shared during the course of the program. Like there'll be a lot of mental practices, unique diet perspective will be given. Mind you, this is not a diet plan. This is about how to use food so that it does not harm your body. ये एक diet perspective होता है, एक video मिलेगा आपको स्वामी जी का, जिसमें स्वामी जी बताते हैं खाने को किस तरीके से cook पकाना है, किस तरीके से इस्तेमाल करना ताकि वो शरीर को नुकसान ना करे. And then there'll be simple detox processes. उस detox process होंगे जो आपको बताए जाएंगे. A lot of knowledge will be shared. काफी चीजें आपको और extra मिलेंगी इसमें. काफी knowledge share की जाएगी. And before I share the program details, it's very important to know who this program is not for. ये भी जानना जरूरी है कि ये program किन लोगों के लिए नहीं है. This not for people who are looking for a magic pill and want results tomorrow only. नहीं है. अरे सर आपका वॉइस नहीं आ रहा है. हेलो. यस यस अब आ रहा है. यस यस सर अब आ रहा है. ओके ओके. कितनी देर से नहीं आ रहा था, मैं वहीं से बताता हूँ. आप सुन पा रहे हैं अभी? यस सर अब क्लियर है. ओके. So, अगर आप अपने शरीर के ऊपर काम करने के लिए तैयार नहीं हैं, अगर आप कहते हैं मेरे पास समय नहीं है,
तो भी ये प्रोग्राम आपके लिए नहीं है, बिकॉज इफ यू वॉन्ट अ लॉन्ग टर्म सोल्यूशन फॉर द हेल्थ इश्यूज, फॉर द वेट, फॉर एनीथिंग दैट इज हैपनिंग बैड विद योर बॉडी, यू नीड टू गिव इट टाइम. It's your primary responsibility. And this program is not for those who cannot invest 60 to 70 minutes every day on themselves. These kriyas that will be taught in the program will take 60 to 70 minutes every day. Ye kriyaen jo sikhai jayengi aapko, 60 se 70 minute aapko lag sakte hain daily. To agar aapke paas is tarike ka samay nahi hai, to bhi ye program aap nahi kar payenge. And this is not for those who are impatient. अगेन वही फर्स्ट वाले पॉइंट से लिंक ही है, थोड़ा पेशेंस आप रखेंगे तो रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं. एंड दिस इज नॉट फॉर दोज हु आर लुकिंग फॉर अ फ्री ट्रीटमेंट. मेनी पीपल मिसअंडरस्टैंड दैट द थेरेपी और द प्रोग्राम, द सिक्स वीक्स प्रोग्राम इज फ्री, बिकॉज यू मस्ट हैव ज्वाइंड दिस वेबिनार आफ्टर रजिस्टरिंग फॉर अ फ्री इंट्रोडक्टरी वेबिनार विच यू आर अटेंडिंग राइट नाउ. काफी लोग रजिस्टर करते हैं क्योंकि हम उसमें एडवर्टीजमेंट जो आपने फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देखा होगा उसमें हम लिखते हैं फ्री इंट्रोडक्टरी वेबिनार जो आप अभी अटेंड कर रहे हैं. बट जो सिक्स वीक्स का प्रोग्राम है वो एक गाइडेड प्रोग्राम है, वो एक्सपर्ट की सुपरविजन के अंडर प्रोग्राम करना होता है आपको, तो वो फ्री नहीं है. बट कुछ लोग मिसअंडरस्टैंड करते हैं, इसलिए जब हम फीस अनाउंस करते हैं तो वो कहते हैं हम फीस क्यों ले रहे हैं, जबकि हमने कहा था ये फ्री है. वेबिनार इज फ्री, the course is not free. So if you're looking for a free term, this program is not for you. And a lot of people join the webinar just to pick up some tips. काफी लोग webinar attend करते हैं कुछ tips लेने के लिए, but ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर. ना स्वामी जी ने आपको कुछ tips दी है और ना ही हम देने वाले हैं. एक्चुअल जो प्रोग्राम आप ज्वाइन करते हैं ये बेसिक जो स्वामी जी ने अभी तक अपने वीडियो में बताया है वो डिस्कस करते हैं, ताकि एक आपको पता चले शरीर काम कैसे करता है, क्या उसके अंदर घटित हो रहा है, हाउ द थिंग्स आर हैपनिंग, हाउ द बॉडी एक्चुअली फंक्शन, नॉट व्हाट यू रीड ऑन गूगल और व्हाट यू बीन टोल्ड बाय एलोपैथी कि ऐसे काम करता है. तो वो सिर्फ आपकी आंखें खोलने के लिए है, बट एक्चुअल जो आप ट्रीटमेंट लेंगे या जो आप प्रोग्राम करेंगे वो गाइडेड प्रोग्राम रहेगा. तो टिप्स से नहीं होता है, बिकॉज देयर आर लॉट ऑफ थाउजेंड्स ऑफ वीडियोस ऑन यूट्यूब. टिप्स से अगर काम होता तो आप देखकर कर चुके होते, राइट. स्वामी जी ने भी बताया कि एक आपको डेडिकेटेडली एक काम करना होता शरीर के ऊपर फ्रॉम जीरो टू द रिजल्ट दैट यू वांट. ओके, सो ये क्लियर करना चाह रहा था सो दैट यू डोंट हैव एनी मिसअंडरस्टैंडिंग. नाउ एक स्पेशल वेबिनार प्राइसिंग है फॉर पीपल हु आर स्टेड बैक. वो क्या है जान लेते हैं जल्दी से. नॉर्मल फीस इज 9,500 फॉर द प्रोग्राम, बट सिंस यू पुट इन सो मच ऑफ एफर्ट एंड यू स्पेंड योर टाइम हियर, देयर इज 5,500 द टोटल कॉस्ट ऑफ द प्रोग्राम इंक्लूडिंग एवरीथिंग, द डायग्नोसिस, द क्लासेस, द सब डेली सपोर्ट इन द व्हाट्सएप ग्रुप, एवरीथिंग ऑल इंक्लूसिव. हाउ टू एनरोल, यू पे द प्रोग्राम फी. Then step two is to post the payment receipt in the WhatsApp group. पहला step क्या है, आप program fee pay करते हैं, उसके बाद आप receipt जो है आपकी वो WhatsApp group में आप share करते हैं, ताकि नेहा जो हमारी team से वो confirm करेंगी आपकी payment और आपको बाकी details भेजेंगी. Step three रहेगा, आपको अपने details देने होंगे ताकि हम आपके course dashboard जहां पर सभी recordings save होती हैं उसका access हम आपको दे पाए. And step four is to join the WhatsApp group, class WhatsApp group where you'll get daily support. फोर्थ स्टेप रहेगा आपको क्लास व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने का जहां पर आपको डेली सपोर्ट मिलेगा. अब बात करते हैं आपको मिलता क्या है प्रोग्राम, व्हाट यू गेट इन द प्रोग्राम. फर्स्ट पॉइंट इज प्राण शक्ति डायग्नोसिस और रूट कॉज डिटरमिनेशन. विल जस्ट स्टॉप हियर फॉर सम टाइम एंड ट्राई टू एक्सप्लेन व्हाट एग्जैक्टली दिस इज. थोड़ा हम जानते हैं कि ये काम क्या, ये होता क्या है प्राण शक्ति डायग्नोसिस. First of all, you'll get this is a non-medical diagnosis, and secondly, this is an online diagnosis. Both the things may sound very strange to you. ये एक online diagnosis है और ये एक non-medical diagnosis है. What exactly is this? You'll get a form link and you'll be asked to do some experiments on your breath and on your emotions. आपको एक form का link मिलेगा जिसमें आपको कुछ experiment करने को बोला जाएगा अपनी सांस के ऊपर और अपनी emotions के ऊपर, और वो note down करना होगा form. You'll have to note those down in the form. And then secondly, you'll be writing about all your health issues. दूसरी जो चीज आप करने वाले हैं इसमें अपने जो भी health issues हैं उसके बारे में detail में लिखने वाले हैं इस form के अंदर. और तीसरी चीज रहेगी, आपको
एक सेल्फी फोटो अपलोड करनी होगी जिस शोल्डर एंड अबव यू हैव टू अपलोड अ सेल्फी फोटोग्राफ इन विच द फेस शुड बी क्लियरली विजिबल बट विदाउट एनी स्पेक्स एंड इन केस ऑफ लेडीज नो मेकअप ऑल्सो. जो तीसरी जो चीज आपको इस फॉर्म में करनी है आपको एक सेल्फी फोटो अपलोड करनी होगी जिसमें चश्मा ना लगाया हो आंखों पर और लेडीज के केस में मेकअप ना. तो जब ये तीन चीजें स्वामी जी के पास जाती हैं तो वो आपकी जो हेल्थ इश्यूज हैं जो आपका फैट गेन इश्यू है उसकी जड़ पता कर पाते हैं. सो ये इसकी खूबसूरती है. दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस प्रोग्राम. रूट कॉज एड्रेस किया जाता है. देन थ्री क्लासेस पर वीक आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू 60 to 70 minutes duration will be there. Then class recordings will be available. And these recordings will be available for 6 months. 6 महीने के लिए आपके पास ये recording रहती हैं. तो enough time है आपको सभी क्रियाओं को याद करने के लिए. Then separate videos of all the kriyas will also be given. अलग अलग क्रियाओं के अलग अलग videos जो हैं वो भी मिलते हैं. Written instructions are there in English and Hindi. Daily support in the class group. Like I said, 3 days of the week you'll be live with us. The remaining 3 days you'll be practicing on your 3 or 4 days you'll be practicing on your own. And if you have any doubt that time, so this is the group that you'll get support in. You'll be writing about your issues, your question, your doubt in this group, and our mentors they'll answer you. They're there in the group. They'll answer you and guide you step by step. आपके जो भी doubt होता है, जो भी सवाल होता है, आपने अपने इस group के अंदर डालना है, लिखना है. हमारे mentors जो हैं, वो guide करेंगे आपको, आपको answer करेंगे. और आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे. कस्टमाइजेशन ऑफ क्रियाज एज पर द प्राण शक्ति डायग्नोसिस. आपने जो प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर्म फिलअप किया था उसके बेसिस पर आपकी क्रियाओं को कस्टमाइज किया जाएगा. इसको थोड़ा सा जान लेते हैं. द रीजन फॉर फैट गेन और वेट गेन और एनी हेल्थ इश्यूज में उसके लिए कारण जो है वो अलग अलग हो सकता है सभी के अंदर. The reason for any health issue, if 10 people are having the same issue, but the reason can be different, which the Pran Shakti diagnosis will reveal. Pran Shakti diagnosis se pata chalega ki aapke andar jo health issues hai, kis karan se hai. This is very important and this is the only program which does this. 30 days of extra support after the program is over. 30 दिन का और समय आपको मिलता है अपने पूरा एक्टिव सपोर्ट के लिए. लाइव सपोर्ट आपको मिलता है जैसा कि आपको 6 हफ्ते के अंदर मिला होगा था. ड्यूरिंग द 6 days ऑफ द प्रोग्राम द सेम विल बी एक्सटेंडेड टिल 30 days. सो ऑल इंक्लूसिव दिस इज व्हाट यू गेट. ये सभी आपको मिलता है. पेमेंट मेथड्स वी शेयर्ड इन द ग्रुप एंड इन द चैट ऑल्सो. Then this is the support team that we have. Rashna Shirmal Bothra, she is the program host also, the webinar host also. Shalini Bhagwat, she takes classes, she takes care of all the classes, the timings. And Ranjana Shwin, one of the mentors, Neha, Anil Shah, that's me. अगर आपका कोई सवाल बच जाता है, अभी स्वामी जी लाइव आ रहे हैं, तो अगर आपका सवाल, क्वेश्चन, आपका सवाल अगर बच जाता है, तो प्लीज आप चिंता ना करें, आप ग्रुप के अंदर पोस्ट करें, and I'll answer those. Himanshu Reddy is the technical person. He uploads all the videos, the instruction and everything. So he, if your app is not working, so he's the person who will help you out. Right? And with this, I come to the end of my part of the presentation. Thank you and namaskar. Thank you so much, Anilji, for sharing the program details. So, Swamiji has already joined in. So, I will just be taking up the questions. Can we have Swamiji on? Yes. Please. Yeah, I put him on. Yes. Namaskar, Swamiji. So let's start with the questions. Vaidehi ma'am says overweight, poor digestion, dull hair. Your voice is not coming. Is it coming now? Yes. Is it okay? Yes. So whether he says overweight, poor digestion, dull hair. So all these three things, let's connect these three things together. तीनों को connect करने की कोशिश करते हैं कि एक की वजह से दूसरा, दूसरे की वजह से तीसरा होगा. So what happens? When you eat food, जब आप भोजन करते हैं, when you eat something, so the important part of that food is called as sleshma, which is something your body utilizes.
जो भोजन का श्लेष्म हिस्सा है वो आपका शरीर इस्तेमाल करता है और बाकी इसको बाहर निकाल देता है. सो विष्ठा, विष्ठा इज द रेस्ट ऑफ द पार्ट्स और फीकल मैटर. बाकी श्लेष्म इज समथिंग, श्लेष्म एंड विष्ठा, श्लेष्म इज समथिंग दैट योर बॉडी यूटिलाइजेस. बट द प्रॉब्लम इज योर बॉडी इज नॉट एबल टू यूटिलाइज दैट. हाउ डू यू नो दैट योर बॉडी इज नॉट एबल टू यूटिलाइज दैट? Because Shleshma either gets stored or gets converted into usability part or usable part of the body. Tissues, by making tissues and nutrients utilized by consuming Shleshma, or Shleshma gets stored as fat, fat, adipose tissue. So there are two kinds of fat in your body. Internal fat and external fat. Even if somebody is thin, if the person's digestion is not proper, then you can actually understand that Shleshma is not getting utilized in that person. Because external fat can be seen, internal fat cannot be seen. Now, how do we know that Shleshma is not getting utilized properly? One, all the metabolic disorder, this is called as metabolism. When Shleshma get utilized and become your tissue, Sapta Dhatu and energy, it is called as metabolism. Now, metabolic disorders or metabolic disease, are they increasing in the world or decreasing? What are those metabolic diseases? Diabetes, thyroid, heart disease, blood pressure, autoimmune disorder, are they increasing or decreasing in the world? दुनिया में ये बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं? ये बढ़ रहे हैं ना, तो इसका मतलब है ह्यूमैनिटी का मेटाबॉलिक लेवल, मेटाबॉलिक इंडेक्स जो है, श्लेष्म को इस्तेमाल करने की क्षमता कम होती जा रही है. और हम क्या कर रहे हैं इसको बढ़ाने के लिए? व्हाट आर वी डूइंग टू इंक्रीज दैट? आर वी डूइंग एनीथिंग? वी आर नॉट डूइंग एनीथिंग. वी आर जस्ट नॉट ट्रीटिंग आवरसेल्फ. दुनिया में सब कुछ का डेवलपमेंट हुआ है, हर चीज में डेवलपमेंट हुआ है. एक चीज बताइए आप जिसमें डेवलपमेंट नहीं, ग्रोथ नहीं, उल्टा हुआ, डीग्रो हुआ, ऐसी कोई चीज है जो कि हम ऊपर नहीं जाके बहुत नीचे गड्ढे में घुस गए? ऐसा कुछ है? हर चीज में डेवलपमेंट हुआ, हेल्थ में डेवलपमेंट नहीं हुआ. सारी बीमारियां बढ़ गई. 100 साल पहले जो बीमारी नहीं थी आज हमारे पास में थोक के भाव में है कि नहीं? हेल्थ के एरिया में हम ग्रो नहीं किया, हमने डीग्रो किया. ड्रास्टिक, ह्यूमंगस डीग्रोथ. तो क्यों किया है हमने डीग्रो हेल्थ के मामले में? क्योंकि हेल्थ को हमने समझा ही नहीं. जो समझता था, जो साइंस समझता था, उसको सुपरस्टिशन बता के खत्म कर दिया, वेस्टर्न टेम्पलेट डाल दिया. तो हमें जब तक हेल्थ नहीं समझ में आएगा तब तक हेल्थ इंप्रूव नहीं हो सकता. एक सिंपल सा आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि योर बॉडी कैपेबिलिटी और कैपेसिटी टू यूटिलाइज समथिंग, वो कम हो गई है तो उसको बढ़ाना पड़ेगा. बाहर आप थोड़ा स्ट्रेस है ना का डाल के अपने बॉडी पे थोड़ा फैट रिड्यूस कर सकते हैं, लेकिन वो एक्सटर्नल फैट रिड्यूस कर पाएंगे? ठीक है ना, बाहर का अगर आप बॉडी पे थोड़ा स्ट्रेस डालेंगे तो बाहर का फैट आप थोड़ा रिड्यूस कर सकते हैं. ये बात अलग है कि आप छोड़ते ही वो बढ़ जाएगा, लेकिन अंदर के फैट को रिड्यूस करने के लिए तो आप कुछ कर भी नहीं रहे, क्योंकि अंदर रिस्क बढ़ गया. तो मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ अगर आपका बॉडी का कम होगा, श्लेष्म को यूटिलाइज नहीं कर पाएगा. इसी को कहते हैं शुद्ध करना, श्लेष्म शुद्धि. तो यूटिलाइज नहीं कर पाएगा तो हेयर ग्रोथ कहां से होना है? हेयर ग्रोथ कहां से हो जाएगा ये बताइए. सो अनलेस एंड अंटिल यू आर एबल टू, एंड यू नो हेयर फॉलिकल्स जो होते हैं, जड़ होती है ना बाल की, दे हैव द शॉर्टेस्ट लिविंग स्टेम सेल्स, उनको बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन चाहिए होता है.
तो आपके बॉडी को तो न्यूट्रिशन यानी कि वो यूटिलाइज ही नहीं कर पा रहा फूड से श्लेष्म को, तो ज्यादा क्या कम भी नहीं मिल रहा और खतरा आ रहा है, लॉट ऑफ रिस्क इन द बॉडी. हाउ द बॉडी विल प्रोटेक्ट, इट विल स्टार्ट स्टोरिंग, क्रिएट मोर एडिपोज लाइनिंग्स, फैट की लाइनिंग्स क्रिएट करके बचाते हैं, बॉडी ऐसे ही बचाता है अपने आप को. तो एक्सटर्नल फैट इंटरनल फैट दोनों तरीके से फैट बढ़ा रहा है, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड एडिपोसाइट्स ये बढ़ा रहा है आपका शरीर, क्योंकि फैट से आपका रिस्क कम होता. एक बात बताइए, कोरोना जैसे ही शुरू हुआ था सबने अनाज इकट्ठा करना शुरू कर दिया था, क्योंकि पता चला कि पता नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, तो आपका बॉडी रिस्क आएगा तो अनाज इकट्ठा नहीं करेगा, उसका स्टोरेज मैकेनिज्म क्या है, फैट. तो आपने रिस्क बढ़ा दिया तो फैट स्टोर कर रहा, नहीं बढ़ाओगे तो फैट की जरूरत नहीं है उसको. दूसरा एस्पेक्ट बता दिया, पहला एस्पेक्ट श्लेष्म शुद्धि नहीं कर पा रहा, योर बॉडी इज नॉट एबल टू यूटिलाइज एनीथिंग दैट यू आर ईटिंग. सेकेंड थिंग, योर बॉडी इज गेटिंग इन टू रिस्क एंड टू मिटिगेट द रिस्क इट इज इंक्रीजिंग द एडिपोसाइट फैट कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड एंड ऑल दोज स्टोरेज थिंग्स. तो वो भी अगर आपको ठीक करना, अपना स्ट्रेस कम, कहने का मतलब रिस्क कम करना, तो आपका टॉलरेंस बढ़ेगा तभी रिस्क कम होगा, आप किसी चीज को झेल पाएंगे तो भी रिस्क कम होगा ना, अदरवाइज नहीं झेल पाएंगे, छोटी छोटी रिस्क में, छोटे छोटे इश्यूज में रिस्क आ जाता. आप वो देखा है आपने रेड लाइट पे छोटे छोटे बच्चे जो बेगर्स हैं, वो बारिश में भी धूप में भी ठंड में भी वहीं मिलेंगे, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि उनका टॉलरेंस ज्यादा है. एक अच्छी जगह पे रह रहे बच्चों को जरा से बारिश हो जाती है सर्दी जुकाम शुरू हो जाता है, तो टॉलरेंस कम है. तो टॉलरेंस कैसे बढ़ाएंगे, इंटरनल टॉलरेंस बढ़ना चाहिए, ऑर्गन का स्ट्रेंथ बढ़ेगा तभी टॉलरेंस बढ़ेगा, वो अंदर कुंभक से ही टॉलरेंस बढ़ सकता है और कोई चारा नहीं है. तो पहली बात, इंटरनल फैट यानी इंटरनल मेटाबॉलिज्म को अगर आपको सही करना है तो भी आपको इंटरनल प्रेशर के थ्रू कम करना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा, बल्कि मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव करना पड़ेगा. और अगर आपको टॉलरेंस बढ़ाना है, ऑर्गन का टॉलरेंस बढ़ाना है, उसकी फंक्शनिंग बढ़ानी, तो भी आपको इंटरनल ट्रिगर चाहिए. ये दोनों ही कुंभक के जरिए हो सकता है और किसी और तरीके से हो नहीं सकता. तो दो बातें आपको बता दिया मैंने, तीनों चीजें इस तरीके से आप देखेंगे कनेक्ट हो रही हैं. कहां पे काम करना है, आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाना, आपका टॉलरेंस बढ़ाना. नेक्स्ट क्वेश्चन, काजल मैम टॉक्स अबाउट वेट गेन ड्यू टू पीसीओडी एंड हार्मोनल इंबैलेंस. नो, यू आर कनेक्टिंग रॉन्ग थिंग्स टुगेदर. आप वेट गेन को की जिम्मेदारी किसके ऊपर डाल रहे हो, पीसीओडी के ऊपर डाल रहे हो और हार्मोनल इंबैलेंस के ऊपर डाल रहे हो. नहीं, ऐसा नहीं है, दिस इज अ रॉन्ग कनेक्शन. ये तीनों के तीनों सिम्टम है, प्रॉब्लम कुछ और है. वेट गेन सिम्टम है, पीसीओडी सिम्टम है, हार्मोनल इंबैलेंस सिम्टम है, कोर इश्यू कुछ और है. कोर इश्यू को आप टच नहीं कर रहे हो और आप इनको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो. नो, दिस इज नॉट द राइट अप्रोच. अब मैं आपको तीनों चीजों को कनेक्ट एक ही चीज से करके दिखाऊं, तीनों को कनेक्ट एक ही चीज से करके दिखाता हूं, राइट. मैं अलग अलग तरीके से, आई एम अप्रोचिंग द सेम प्रॉब्लम फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स, आई विल रीच टू द सेम इश्यू. आपको जहां से समझ में आ जाए समझ जाइए, आप समझेंगे तभी आप सही कदम उठाएंगे. आप समझ नहीं रहे, सॉल्यूशन नहीं मिल रहा. आप देख लीजिए दुनिया में सॉल्यूशन नहीं है इन चीजों का, क्योंकि सभी कोर इश्यू को नहीं समझ रहे. So, I'll connect all these three. सभी को कनेक्ट करता हूं, ठीक है. अभी क्या हुआ कि योर बॉडी इज डिजाइन फॉर फूड, राइट. अंदर क्या डालना है, फूड. तो वेन यू गिव फूड टू योर बॉडी विल रिस्पॉन्ड टू द फूड, राइट. इसको मेटाबोलिक रिस्पॉन्स कहते हैं. फूड को वो डाइजेस्ट करेगा, ब्रेक डाउन करेगा, डाइजेस्ट करेगा, एसिमिलेट करेगा, सेग्रीगेट करेगा, सारे काम करके इस्तेमाल यूज करेगा. इसी को मेटाबॉलिक
आपका रिएक्शन, बॉडी इज मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स कहते हैं. व्हेन यू गिव फूड, व्हेन यू डोंट गिव फूड, वी गिव समथिंग एल्स अदर देन फूड, तो बॉडी फूड मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स नहीं करेगा. सेकेंड रिस्पॉन्स इज इम्यून रिस्पॉन्स करेगा. एनीथिंग विच इज नॉट योर फूड इज अ रिस्क फॉर योर बॉडी. तो वो इम्यूनिटी बढ़ा देगा, मेटाबॉलिज्म को कम कर देगा. ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है आपको? मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स, इम्यून रिस्पॉन्स. फूड के लिए मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स, खतरे के लिए इम्यून रिस्पॉन्स. इतना बात समझ में आ रहा है? नाउ लेट्स सी व्हाट आर वी गिविंग द बॉडी. एक छोटा सा 2 kg का बच्चा पैदा होता है और उसको 24 इम्यूनाइजेशन के इंजेक्शन लगते हैं ना, लगते हैं कि नहीं? तो आप वहां से केमिकल फीड करना शुरू कर रहे हो अपने बॉडी को, और उसका इम्यूनिटी कितना स्ट्रांग होगा वो तो हमने देख लिया. पूरी दुनिया की इम्यूनिटी कम हो गई है, लेकिन रिस्क बढ़ा दिया हमने. अब आपने जब रिस्क बढ़ाया तो रिस्क मिटिगेटिंग मैकेनिज्म, इम्यून सिस्टम अलर्ट होता है, हाई होता है. ये किस तरीके से देखा जा सकता है? इंसिडेंसेस ऑफ एड्रिनल ओवर एक्टिविटी इज इंक्रीजिंग इन द वर्ल्ड. आप इसे गूगल करके थोड़ा पढ़ लीजिए. एड्रिनल ओवर एक्टिविटी या एड्रिनल फटीग कहते हैं. एंजाइटी, आप अपने नॉर्मल तौर पे क्या देखेंगे कि एंजाइटी लेवल, स्ट्रेस के लेवल्स बढ़ रहे हैं दुनिया में. तो यानी इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ रहा है. दूसरा क्या हो रहा है और क्या किस तरीके से देख सकते हैं? हार्मोन जो बॉडी में है वो आपकी इम्यूनिटी में लग रहे हैं, फर्टिलिटी में नहीं लग रहे, या और कामकाज में, मेटाबॉलिज्म में नहीं लग रहे. तो क्या आप देख रहे हैं कि इंसुलिन आपके बॉडी में इस्तेमाल नहीं हो रहा. थायरॉक्सिन T3 T4 TSH आपका बॉडी ठीक से काम नहीं कर रहा उसके ऊपर. ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, टेस्टोस्टेरॉन, ये ठीक से हार्मोनल इंबैलेंस हो रहा है मेल और फीमेल दोनों के अंदर. और क्या हो रहा है? एमएच काउंट, एंटी मुलेरियन हार्मोन लेवल्स कम हो रहे हैं फीमेल्स में. कंसेप्शन नहीं हो रहा, फर्टिलिटी डाउन जा रही है. ये क्यों हो रहा है? ये हो रहा है कि नहीं हो रहा पहले ये बता दीजिए. क्या गूगल करके ये देख सकते हैं आप लोग? घर के आसपास में देख सकते हैं कितनों को डायबिटीज हो रहा है, थायराइड हो रहा है, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर हो रहा है, हार्मोनल इंबैलेंस आ रहा है, पीरियड्स का प्रॉब्लम आ रहा है, इनफर्टिलिटी हो रही है, कंसीव नहीं कर पा रहे हैं. तो आपको गूगल से भी पूछने की जरूरत नहीं है, ये तो इतना एविडेंट है, चारों तरफ में फैला हुआ है. तो इसका मतलब क्या किया? जब भी हमने मेडिसिन डाला, हमने नॉर्मल मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स ऑफ हॉर्मोन्स, एंजाइम्स बॉडी के अंदर, ये खराब कर दिया, इंबैलेंस कर दिया. और ऊपर से बाहर से हमें खतरा भी नहीं है, कोई शेर हमें नहीं मार रहा, शेर को ही हमने मार डाला पूरी दुनिया में. कोई आपको खंजर लेके आके गोली नहीं मार रहा. सोशल रिस्क तो बहुत कम हो गया हमारा, जानवरों से रिस्क कम हो गया, जानवर को बचने नहीं दिया हमने. तो रिस्क कहां गया? इंटरनल रिस्क बढ़ गया. हमने एनवायरमेंट डिविएट करके बाहर वाला रिस्क ज्यादा कर दिया और अंदर का रिस्क ज्यादा कर दिया. तो आप फूड कौन सा खा रहे हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड, हाइब्रिड, इनऑर्गेनिक, प्रोसेस्ड, वो अपने आप में ही केमिकल है. तो आप भोजन खा रहे हैं वो बॉडी उसको खतरा समझ रहा. फिर सोशियो इकोनॉमिक लाइफस्टाइल जो हमारा है वो सारा का सारा वेस्टर्न टेम्पलेट हम उठा के डाल रहे हैं, विच इज अ रिस्क क्रिएटिंग टेम्पलेट. स्कूल एजुकेशन से बच्चों में रिस्क आ रहा है, कॉर्पोरेट वर्क से लोगों में रिस्क आ रहा है, सोशल एटिकेट से लोगों में रिस्क आ रहा है. खैर उसके बारे में हम ज्यादा बात नहीं करेंगे, मगर आप देखिए जब भी रिस्क पैदा करेंगे आपकी इम्यूनिटी ऊपर आएगी, आपको बचाने के लिए ही आएगी, लेकिन आप उसको अपने शरीर को अपने को बचाने नहीं देते. आपने का मतलब है द टुडे इज नो हाउ, जिसे आप कहते हैं एजुकेशन, इंफॉर्मेशन, वो ह्यूमन बॉडी को क्रिमिनल मानता है. बुखार फीवर करके ये कोरोना को मारना चाहता है, फीवर डाउन कर देते हो. उल्टी करना चाहता है, उल्टी बंद कर देते हैं. दस्त करना चाहता है, दस्त बंद कर देते हैं. ये कुछ भी शरीर करना चाहता है, दर्द करना चाहता है, हम दर्द खत्म कर देते हैं. तो आप मुझे बताइए क्रिमिनल क्यों बना दिया? आप तो कुछ करना ही करने नहीं दे रहे बॉडी को. लाखों सालों से ह्यूमन बॉडी ने डिजीज क्रिएट नहीं किया,
ये पिछले 100 साल में ये सब काम हो रहे हैं। आपको अपनी दादा दादी नाना नानी याद हैं तो क्या उनको इतनी प्रॉब्लम थी? ये तो हमने क्रिएट किया ना। तो मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स, इम्यून रिस्पॉन्स, इम्यून रिस्पॉन्स जब बढ़ा रहेगा और वापस बॉडी इसको डाउन करना चाहेगा, क्योंकि हमेशा खतरा तो नहीं रखना चाहता बॉडी अपने अंदर, तो मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने की कोशिश करता है, इम्यून को डाउन करने की कोशिश करता है, लेकिन फिर आप एक दूसरी गोली खा लेते हैं, फिर कुछ ऐसा खा लेते हैं जिससे इम्यून रिस्पॉन्स ऊपर चला जाता है, मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स नीचे आ जाता है। तो ये फ्लक्चुएशन ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स को ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोलते हैं। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर आपको मालूम है क्या कि टाइप 1 डायबिटीज, इवन टाइप 2 डायबिटीज में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का एक बहुत बड़ा हाथ है? क्या आपको मालूम है थायराइड में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का बहुत बड़ा हाथ है? क्या आपको मालूम है कैंसर, हार्ट डिजीज, इन सब में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का बहुत बड़ा हाथ है? अब जब आप वो गोली खाते हैं तो आपका शरीर उसको निकालना चाहता है, केमिकली नहीं, हर तरीके का केमिकल आपका बॉडी निकालना चाहता है। 500 मिलीग्राम के पैरासिटामोल खाते हैं या मेटफॉर्मिन खाते हैं, 498 मिलीग्राम आपका शरीर निकाल देता। कैसे निकालेगा? ओवर वर्क करेगा, ओवरलोड काम करेगा, लिवर एक्स्ट्रा वर्क करता और किडनी के थ्रू निकाल देता। आप मुझे बताइए, किडनी से अगर आप केमिकल निकालने का ही काम लेंगे तो किडनी डिजीज बढ़ेगा कम होगा? तो किडनी डिसऑर्डर बढ़ रहा है कम हो रहा है दुनिया में? अगर नहीं समझ में आ रहा तो केवल एक डेटा ढूंढिए गूगल में जाके। क्या डेटा ढूंढना है? डायलिसिस सेंटर दुनिया में कितने बढ़ गए एक साल के अंदर, केवल इतना डेटा ढूंढ लो, आपको पता चल जाएगा किडनी का क्या हाल हो रहा है दुनिया में। तो कहने का मतलब, ओवरलोड करेंगे तो ये काम होता ही है, लेकिन लिवर भी बेचारा कमजोर हो जाएगा। अब आपका इंसुलिन जो है लिवर में आके गिरता है, लिवर कहेगा कमजोर हो गया जी, अभी काम नहीं करूंगा, काम कम करूंगा, तो इंसुलिन वो लेगा नहीं, तो इंसुलिन बाहर रह गया। बाहर का मतलब ब्लड में, ब्लड के थ्रू ही ट्रांसपोर्टेशन होता। फीमेल में ब्लड का काम कहां ज्यादा होता? ओवरीज, यूट्रस, फेलोपियन ट्यूब, और वहां पे ब्लड का काम ज्यादा होता है तो इंसुलिन भी वहां ज्यादा मिलेगा, क्योंकि ब्लड में इंसुलिन का लेवल हाई, हाइपर इंसुलिनीमिया। डेटा ढूंढ लीजिए गूगल करके, क्या ये बढ़ रहा है कम हो रहा है? इंसुलिन का एक काम क्या है? ग्रोथ करवाना। तो वहां पे वो ग्रोथ करवा देगा, यानी गांठे करवा देगा, सिस्ट करवा देगा। इसे कहते हैं पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम और डिजीज, पीसीओडी। सिंड्रोम क्यों कहते हैं? क्योंकि मालूम ही नहीं क्यों होता। किसी भी चीज के आगे सिंड्रोम लगाए तो इसका मतलब है किसी को नहीं मालूम क्यों होता। ऐसा नहीं, एलोपैथी को नहीं मालूम क्यों नहीं होता, बाकी को तो मालूम भी है। तो पीसीओडी हो गया, क्यों हुआ? मैंने कनेक्ट करके डॉट्स देखिए। अच्छा, मेटाबॉलिज्म वीक हो गया, डाउन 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 जा रहा है, इम्यून हाई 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 जा रहा है। मेटाबॉलिज्म से क्या बनता है? मेटाबॉलिज्म से आपकी बॉडी में एनर्जी जाती है, जिसे हम कहते हैं ग्लूकोज या फैट बना रहा है आपका शरीर, फैट को इस्तेमाल कर रहा है या ग्लूकोज को इस्तेमाल कर रहा है, दोनों ही मेटाबॉलिज्म का काम है। एक और काम है मेटाबॉलिज्म का, प्रोटीन बनाना, प्रोटीन चेन बनाना। जो आप प्रोटीन खाते हैं ना, प्रोटीन खिला रहे हैं ना आपको 25 साल से, आपका शरीर कोई प्रोटीन इस्तेमाल नहीं करता, मालूम है आपको? उसको ब्रेक डाउन करके अमीनो एसिड्स में ब्रेक करता है, अपने हिसाब से प्रोटीन बनाता है। बॉडी खुद का प्रोटीन खुद बना सकता है। क्या आपको मालूम है फैट से बॉडी प्रोटीन बना सकता है? क्या आपको मालूम है आपके बॉडी में जो फैट है उससे प्रोटीन बना सकता है आपका शरीर? तो आप प्रोटीन ना भी खाएंगे तो भी बॉडी को प्रोटीन मिल जाएगा आराम से। प्रोटीन हॉर्मोन्स क्या हैं? जब कहते हैं हॉर्मोन्स, वो हैं क्या? वो प्रोटीन चेन ही है। हॉर्मोन क्या है? प्रोटीन चेन ही है। तो जब आपका मेटाबॉलिज्म वीक होता है तो आपका बॉडी हार्मोन भी नहीं बना पा रहा। हार्मोन ट्रांसपोर्टेशन का भी काम करते हैं, फ्लो होता है हार्मोन। हार्मोन कई चीजों को इधर से उधर ले जाते हैं, जैसे इंसुलिन, इंसुलिन ग्लूकोज को इधर से उधर ले जाता है, ट्रांसपोर्टेशन का भी काम करते हैं हार्मोन। बहुत सारे ग्रोथ का भी काम करते हैं। तो हार्मोन तो बन ही नहीं रहे आपके बॉडी में, तो हार्मोन इंबैलेंस नहीं आएगा। अगर दूसरी बात क्या है, फ्लो नहीं हो रहा, क्योंकि इंटरनल प्रेशर ठीक नहीं है बॉडी का, जिसे वात दोष कहते हैं आयुर्वेद में। तो फ्लो नहीं हो रहा, हार्मोन इंबैलेंस नहीं होगा क्या?
एक और चीज बता रहा हूं आप लोगों को, जरा सा समझ जाइए इसको, क्योंकि पीसीओडी की बात की है और हार्मोन इंबैलेंस का बात किया, तो एक बात समझिए, आप दर्द की दवाई खाते हैं ना, सबके घर में होगा, सबके घर में दर्द की दवाई थोक के भाव में पड़ी रहती है, अलग अलग दर्द की दवाई, दर्द की दवाई एक ही तरीके से काम करती है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो एनएसएआईडी हो, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग कहते हैं, या फिर स्टेरॉयड्स हो, या फिर पैरासिटामोल, एक ही तरीके से काम करता है, इसे कहते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर। आपके बॉडी में एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है, हार्मोन कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है, इसे कहते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन, उसको रोक देता है। प्रोस्टाग्लैंडिन का क्या काम है आप जरा ध्यान से सुनिए, प्रोस्टाग्लैंडिन का और बॉडी में क्या काम है, प्रोस्टाग्लैंडिन की वजह से आपके बॉडी का मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलेट होता है, हार्मोनल बैलेंस बनता है, ध्यान से सुनिए। तो आप प्रोस्टाग्लैंडिन को इनहिबिट करके दर्द की दवाई खा खा के आप क्या कर रहे हैं, आप हार्मोन के इंबैलेंस को खराब कर रहे हैं, मतलब हार्मोन के बैलेंस को खराब कर रहे हैं, क्योंकि वो हार्मोन का बैलेंस बनाता है, हार्मोन इंबैलेंस क्रिएट कर रहे हैं। दूसरा काम क्या करता है प्रोस्टाग्लैंडिन, दूसरा काम करता है कंसेप्शन का, दुनिया में आसपास में देख लीजिए लेडीज को कंसेप्शन का इश्यू कितना आ रहा है, मेल फीमेल कपल्स कंसीव नहीं कर पा रहे। तीसरा काम प्रोस्टाग्लैंडिन क्या करता है, डिलीवरी करता है, बेबी का डिलीवरी करता है, 10 में से 6, ये तो सरकारी डेटा है, 10 में से 6 फीमेल सिजेरियन के थ्रू डिलीवर कर पाती है, अदरवाइज नहीं कर पाती, असली डेटा इसे ज्यादा है, 80% फीमेल इस वक्त में नॉर्मल डिलीवरी नहीं कर पाते। तो प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिट करेंगे, फिर कहेंगे नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो रही, तो अपने सर पे डंडा मारने के बाद में दर्द होगा, कहेंगे अरे दर्द हो रहा है, तो नहीं बोलना चाहिए ना ऐसा, तो क्रिमिनल बना दिया है हमने अपनी बॉडी, ह्यूमन बॉडी को, और इसको साइंस भी बोलते हैं साथ में, कमाल की बात है, बॉडी को टॉर्चर करने को जब आप ट्रीटमेंट या साइंस बोलने लग जाएंगे तो फिर कौन बचा सकता है। तो असली चीज कहां पे क्या करना है भाई, इतना सारा बता दिया, ठीक कैसे होगा, श्लेष्म शुद्धि चिकित्सा, सबसे पहले बॉडी की 6 मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ को बढ़ाना, देह बल दोष बल धातु बल अग्नि बल मनोबल ओजस बल, इससे 7 तरीके क्वालिटीज ऑफ टिश्यू फॉर्मेशन आपके बॉडी में सही होगा, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, शुक्र स्पर्म एंड ओवम है, जरा डेटा निकाल के देखो गूगल में, लो स्पर्म काउंट, बैड स्पर्म मोटिलिटी, स्पर्म मॉर्फोलॉजी, स्पर्म हाई स्पर्म मोर्टैलिटी, ऐसे शब्द जरा सुनिए, गूगल करके देखिए, दुनिया में ये ड्रास्टिकली हाई हो गया, एक क्वालिटी खराब हो रहा है, हमारे जो बच्चे पैदा हो रहे हैं बचपन से बीमार हो रहे हैं, 2 साल 3 साल की एज में उनको टाइफन डायबिटीज हो रहा है, ADHD का तो पूछो ही मत, 10 में से 6 बच्चों को ADHD है, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ड्रास्टिकली बढ़ रहा है, 13 साल 14 साल की बच्चियों को थायराइड का इश्यू आ रहा है, क्यों आ रहा है भाई, किस लिए आ रहा है, कोई दवाई ठीक कर सकती है, दवाई से हुआ ये ठीक कैसे हो जाएगा। तो पहली बात, अपने बॉडी को क्रिमिनल ना बनाए, बॉडी के मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स इम्यून रिस्पॉन्स को स्ट्रांग करना होगा, ये 6 लेवल पे मेटाबॉलिज्म बढ़ाना होगा, ये 7 तरीके के टिश्यूज जो हैं उनकी क्वालिटी को ठीक करना होगा। जब आपका शरीर अपने फूड को ठीक से यूटिलाइज करना शुरू कर देगा तब आप देखेंगे कि आप फैट रिड्यूस करेंगे, मगर वो वाला फैट जबरदस्ती वाला रिड्यूस नहीं करेंगे, कुंभक जो कर रहा है वो पतला नहीं हो सकता, वो कभी भी मोटा नहीं हो सकता, मैं 106 किलो से ज्यादा का था, उसके लाइफ में वो मोटापा नहीं आ सकता जो कुंभक करेगा, जबरदस्ती से मोटापा कम करने वाली जरूरत नहीं है, आप जितना मर्जी खा सकते हो, मैं जितना घी पी लेता हूं उतना आप सोच के हैरान हो जाओ, घी पीने से फैट नहीं बढ़ता कभी भी, घी पीने से फैट कम हो जाता है बॉडी का, रिस्क कम होने के कारण, हम आपको घी पिला के कम कर सकते हैं आपका फैट बड़ी आसानी से, बिना मुझे देख के क्या लग रहा है, व्हाट इज माय वेट,
My weight is perfect. It never goes up. Or I try to eat more than normal people. My weight at present would be 67 nearby. 5'7", 5' कई हाइट से आप देख लीजिए और वो सब देखने की जरूरत नहीं है. आप केवल देखो, इंसान को देखो, पता चल जाएगा. थोड़ा सा कोई अगर मोटा दिख रहा है तो जरूरी नहीं कि उसका वेट ज्यादा है. देयर इट इज इन सम पीपल इट इज नेचुरल ऑल्सो एंड दे नीड इट. ठीक है, तो क्या करना है, क्या नहीं करना, कैसे शरीर काम करता कैसे नहीं करता, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. एंड आई वॉन्ट ऑल द सीरियस पीपल. देखो, विंडो शॉपर्स होते हैं हर जगह पे, गूगल में, यूट्यूब में खूब ज्ञान मिल रहा है. आप जाके देख लीजिए, वो कोई मना नहीं कर रहा. सोल्यूशन नहीं मिलेगा, ज्ञान बहुत है. 100 साल में कितना ज्ञान है, कितना ज्ञान लिया हमने, सोल्यूशन तो नहीं आया ना. तो कभी तो सोचना पड़ेगा हमको कि कुछ तो गलत कर रहे हैं. देयर इज समथिंग रॉन्ग दैट वी आर डूइंग. लेकिन इसके बावजूद आपको बताऊं, यू विल नॉट बी एबल टू अवॉइड द रॉन्ग एनवायरमेंट, इजंट इट? यू विल नॉट बी एबल टू अवॉइड द रॉन्ग फूड बिकॉज यू विल गेट ओनली दैट. यू विल नॉट बी एबल टू अवॉइड ऑल दोज वैक्सीन्स एंड मेडिसिन, क्योंकि हमारी हालत ऐसी है कि हमने इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम कर दिए, बहुत ज्यादा कर दिए सोसाइटी में. नहीं तो कोरोना जैसा कभी हुआ ही नहीं हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन काइंड में. So you'll not be able to avoid medicine also sometimes. Yes, if you are doing kumbhak after a certain period of time, you'll be able to avoid everything. Why? Because you slowly you have to build a tolerance towards it. Ek cheez to zaruri hai na. Yahan bhi soch lijiye. Agar tolerance kaise build karenge? 10 kg ka weight uthao. Uske baad 15 kg ka weight uthane ki koshish karo. To 15 kg ke liye tolerance ke liye kya karte hain? What do you do extra? 10 kg ke liye pehle kya karte hain samajh jaye? You hold your breath to lift 10 kg weight, isn't it? For 15 kg, you will have to increase the holding capacity, isn't it? अच्छा, एक और एक्सपेरिमेंट देखते हैं. खड़े होके किसी को बोलिए आपको धक्का देके गिरा, बचेंगे कैसे, स्टडी कैसे रहेंगे? सांस रोक के पुश करना है, पुल करना है, जंप करना है. सांस रोकते हैं ना, तभी कर पाते हैं. वॉकिंग, जॉगिंग, योगा, जुम्बा, एरोबिक्स, क्लाइंबिंग स्टेयर केसेस, डूइंग हाउस होल्ड वर्क, हाउ डू यू डू दैट? देर इज अ वेरिएबल अमाउंट ऑफ ब्रेथ होल्ड विच गोज बिहाइंड इन योर बॉडी. डरते हैं तो क्या होता है, सांस रुक जाती है. बॉडी उल्टी करती है तो क्या करती है, पहले सांस रोकती है. क्या आपको मालूम है, क्या आपने ऑब्जर्व किया, जब आप छींक मारते हैं तो सांस रोकती है बॉडी. तो बॉडी भी अगर कोई हार्मोन रिलीज करना होगा तो उसको कहीं किसी न किसी तरीके से कुंभक का ट्रिगर देना पड़ेगा. कुंभक ही आपकी बॉडी का एपिजेनेटिक ट्रिगर है, यानी आपके जेनेटिक्स को चेंज कर सकता है. आपके स्टेम सेल्स हर एक ऑर्गन के अंदर है, उसको एक्टिवेट करके आपके ऑर्गन को रिवाइव कर सकता है. वी आर डूइंग लॉट ऑफ रिसर्च विद इट. वी आर ट्राइंग टू टाई अप विद आयुष गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू डू रिसर्च एंड विद वेरियस यूनिवर्सिटीज इन दिस एरिया. The most powerful part of Ayurveda has been lost. It is Kumbhak. Kumbhak se hi vata pitta kapha ko aap control kar sakte hain. To kehne ka matlab, please try to understand things and try to take a very very responsible step. Kyunki aap aaj jo step lete hain na, usi se duniya badalti hai. Aapne bimari mein invest kiya, bimariyan badh gayi. आपने बीमारी में इन्वेस्ट किया, बीमारियां बढ़ गई. आप हेल्थ में इन्वेस्ट करें, हेल्थ बढ़ जाएगा. ठीक है ना? तो आपको डिसाइड करना है कि आप अमेरिका को चौधरी बना के रखना चाहते हो. ठीक है, देते रहो अपना पैसा. आखिरकार आपको आईसीयू में ही लैंड करना है, क्योंकि उसी से उनका खर्चा बनता, उसी से उनका पैसा बनता. दवाइयां खाओगे तभी पैसा बनेगा, पर उस दवाई से एक भी इंसान तो ठीक नहीं हुआ. एक भी डायबिटिक ठीक नहीं हुआ, एक भी ब्लड प्रेशर हार्ट डिजीज का मरीज ठीक नहीं हुआ, बल्कि वो नंबर वन कॉज ऑफ डेथ बन गया. एक भी ऑटोइम्यून डिसऑर्डर का मरीज ठीक नहीं हुआ, एक भी थायराइड का मरीज ठीक नहीं हुआ, एक भी
और दूसरी बीमारियां देख लो, एक्सेप्ट इन्फेक्शन, इन्फेक्शन को हटा दीजिए, 70% मोर देन 70% ऑफ द डिजीज, एक भी ठीक नहीं हुआ फिर भी दवाई खा रहे हैं, फिर भी वहीं जाके लाइन लगा रहे हैं, वहीं पे अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये तो आपको सोचना पड़ेगा कि आप अपने बच्चों के लिए क्या चाहते हैं। आप ठीक होंगे तभी आपका समाज ठीक होगा, तभी आगे की जनरेशन ठीक होगी। तो आपको क्या स्टेप लेना है ये आप ध्यान से चूज कीजिए। और कोई क्वेश्चन है? वीना मैम टॉक्स अबाउट वांट टू गेट रिड ऑफ माइग्रेन, आई गेट वेट गेन ड्यू टू मेडिसिन फॉर इट। यस, मेडिसिन से भी वेट गेन होता है क्योंकि मेडिसिन रिस्क है ना, रिस्क को कम करने के लिए आपका बॉडी फैट बढ़ा देगा। फैट से क्या बनता है? फैट, कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड, इससे आपके शरीर में कॉर्टिसोल बनता है, एक हार्मोन होता है जो रिस्क को कम करता है। तो अगर उसको कॉर्टिसोल बनाना है तो फैट, कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड तो बढ़ाना ही पड़ेगा। रिस्क कम कर देंगे, फैट कम हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा, ट्राइग्लिसराइड कम हो जाएगा। रिस्क कम करने का एक सिंपल तरीका है, टॉलरेंस बढ़ा दीजिए, रिस्क कम हो जाएगा। सेफेस्ट तरीका है, टॉलरेंस बढ़ा दीजिए, रिस्क कम हो जाएगा। लेकिन हम थोड़ा सा और डीप में जा रहे हैं, हम कह रहे हैं मेटाबॉलिज्म बढ़ा दीजिए, ऑर्गन का स्ट्रेंथ बढ़ा दीजिए, फंक्शन बढ़ा दीजिए, हार्मोन का फ्लो बढ़ा दीजिए। ये भी इंटरनल, अगर आप रेजिस्टेंट स्ट्रेस डालेंगे ना, जो बाहर से रेजिस्टेंस एक्सरसाइज करते हैं तो बाहर का फैट कम हो जाता है, अंदर का अगर आप रेजिस्टेंट एक्सरसाइज करेंगे ना तो अंदर का फैट कम हो जाएगा, लिवर, किडनी ये स्ट्रांग हो जाएंगे। तो अंदर का रेजिस्टेंट एक्सरसाइज क्या हो सकता है? वही कुंभक है एक तरीके से। बाहर तो आप कुछ भी करो नुकसान नहीं होगा, अंदर आपको एक तरीके से करना पड़ेगा तब भी फायदा होगा। नुकसान तो बॉडी झेल जाता है, कोई भी दवाई का नुकसान शायद बॉडी झेल ना पाए, बाहर से केमिकल का नुकसान बॉडी शायद झेल ना पाए, मगर कोई भी एफर्ट डालते हैं ना बॉडी पे वो झेल जाता है बॉडी आपका। तो इंटरनल स्ट्रेस आप हल्के हल्के करके डालिए, इंटरनल टॉलरेंस बढ़ जाएगा, ऑर्गन की फंक्शनिंग बढ़ जाएगी, इंटरनल फैट रिड्यूस हो जाएगा। तो इंटरनल रेजिस्टेंट एक्सरसाइज ही समझ लीजिए अगर आपको ऐसे समझना है तो। कुंभक बहुत बड़ा आयाम है, इसको बहुत तरीके से समझ सकते हैं। अगर 100 साल भी इसके ऊपर काम किया जाए ना तो भी कम है, ये इतना बड़ा साइंस है। तो आपको करना क्या है, एक सिंपल तरीके से भी समझिए तो इंटरनल रेजिस्टेंट एक्सरसाइज कर लो, इंटरनल फैट खत्म हो जाए। दूसरी बात यह है कि अगर आपको अपना फ्यूचर यानी आगे आने वाली लाइफ को सिक्योर करना है, क्योंकि सभी को प्रॉब्लम तो होने ही वाली है ऐसा मान के चल रहे हैं अभी, अगर आगे चल के आपको कोई प्रॉब्लम नहीं लेके आनी अपने शरीर के अंदर, तो भी आपको इन चीजों को यानी मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स और इम्यून रिस्पॉन्स को स्ट्रांग करके रखना चाहिए, आपके ऑर्गन फंक्शन को स्ट्रांग करके रखना चाहिए। अगर ऑर्गन वीक होंगे एक्सरसाइज करोगे हार्ट अटैक आ जाएगा, यंगस्टर्स को भी हार्ट अटैक आ रहा है ना आजकल, क्योंकि आपके ऑर्गन्स वीक हो गए। ऑर्गन्स को स्ट्रांग करने के लिए कुंभक ही इकलौता तरीका है ना। तो यस, वी आर बाउंड टू टेक एडल्टर्ड फूड, मगर इफ यू प्रिपेयर योरसेल्फ, इफ यू क्रिएट अ टॉलरेंस टुवर्ड्स इट, तो आपको तो इतना नुकसान नहीं होगा। तो इंक्रीजिंग, हाउ विल यू इंक्रीज योर टॉलरेंस? बाय डूइंग कुंभक। कुंभक इज टॉलरेंस इंक्रीजिंग मैकेनिज्म, जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। और कुछ था क्या? ओके, वी कैन टेक अप द क्वेश्चंस फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स इन द मीनवाइल। स्वाति टंडन मैम राइट्स, डू वी गेट द लिटरेचर और नॉट? लिटरेचर अबाउट व्हाट? लिटरेचर अबाउट कुंभक? नो, we are doing programs in which we explain various aspects of kumbhak, but because this is not a university class na jahan pe aap kumbhak padhai karwaye jayega, there is no kumbhak university as such, we will start one jahan pe ki iska pura science hum padhayenge, magar abhi hamare paas mein na time jo hai wo hum research mein dalte hain rather than teaching people, rather than creating literature, rather than writing book। हम क्या करते हैं, हम लोगों की हेल्प करने की तरफ में ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, और दूसरा जो ध्यान दे रहे हैं वो है रिसर्च। सो वी आर डूइंग लॉट ऑफ रिसर्च इन दिस एरिया,
उसके बाद अगर जब हमें टाइम मिलेगा तो विल क्रिएट लिटरेचर ऑल्सो ड्यूरिंग द रिसर्च ऑल्सो देर विल बी लॉट ऑफ टेक्स्ट और इन्फॉर्मेशन दैट विल गेट क्रिएटेड वी आर क्रिएटिंग दैट बाय लाइव सेशंस बाय क्वेश्चन आंसर सेशंस यू आर आस्किंग क्वेश्चन आई एम टेलिंग यू द आंसर दिस इज वंस अगेन अ कंटेंट तो इस तरीके से ज्यादा हम जा रहे हैं रादर देन राइटिंग अ बुक और क्रिएटिंग सम काइंड ऑफ लिटरेचर अराउंड इट वो अभी नहीं कर पा रहे वी डोंट हैव द लेवरेज टूवर्ड्स इट वी डू लॉट ऑफ प्रोग्राम्स वी आर ट्राइंग टू रीच आउट टू पीपल बिकॉज वी आर फाइंडिंग कि लोगों को बहुत हेल्प मिल रहा है उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो रही है तो वो जरूरी है ज्यादा Anything else? Okay, anybody from the participants who would like to ask their question, please unmute yourself. Swamiji, how about Kapalbhati? Will it help? Kapalbhati. Kapalbhati is an amplifier. ऐसा मान के चलिए कि कपालभाति को हमेशा शुद्धि चिकित्सा में इस्तेमाल कर सकते थे बट पहली बात तो देखो वॉट एवर वी आर पुलिंग आउट फ्रॉम द योग कलाचार योग से हम जो उठा रहे हैं ना इट इज नॉट टूवर्ड्स हेल्थ इट इज ऑलवेज टूवर्ड्स मुक्ति नाउ वी आर पुलिंग सर्टन थिंग्स विच हेल्प्स मगर कपालभाति क्या इट्स एन एम्पलीफायर यानी कि आप किसी चीज को बहुत तेज कर रहे हैं तो ऐसा होगा कि आप बीमार हैं तो आपकी बीमारी बढ़ सकती है कैसे मैं बताऊं आपको कि आई हैव एन एक्सपीरियंस ऑफ पीपल हु आर डूइंग कपालभाति टू रिड्यूस ब्लड ग्लूकोज एंड दे डाइड बिकॉज ऑफ हाइपोग्लाइसीमिया नाउ कपालभाति प्लेड द मेजर रोल नॉट एनीथिंग एल्स ये मैंने मेरे अपने अनुभव में मैंने देखा हुआ नाउ इन माय एक्सपीरियंस ऑल्सो आई ट्राइड टू एक्चुअली टेल इट टू मेनी पीपल बट क्या होता है कि मार्केट में या कह लो सोशल सिस्टम में वही चीज ज्यादा चलती है ज्यादा जिसकी वजह से इन्फ्लुएंस ज्यादा लोग हो जाते हैं देखो मैं आपको एक सिंपल सी बात बताऊं कोई भी इंसान एलोपैथी की दवाई से क्रॉनिक डिजीज से ठीक नहीं हुआ लेकिन सबसे ज्यादा आपको कोई प्रॉब्लम आएगा तो कहां जाएंगे आप एक एलोपैथी की क्लिनिक में जाओ व्हाई आर दे डिलीवरिंग रिजल्ट नो इट इज मोर मार्केटेड डू दे नो व्हाई डायबिटीज हैपन नो दे डोंट नो व्हाई डायबिटीज हैपन दे डोंट नो व्हाई ब्लड प्रेशर हैपन दे डोंट इवन नो व्हाट इज ब्लड प्रेशर They don't know why heart disease is happening. They don't know why thyroid is happening. They don't know why autoimmune disorder is happening. They don't know why cancer. आप जरा पढ़िए ना प्रॉब्लम यह है कि आपको कोई कुछ बोल देता है आप इन्फ्लुएंस हो जाता है तो आप जरा डीप में पूछे क्यों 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 पता चलेगा हमें नहीं मालूम क्यों जिसको मालूम ही नहीं वो डिजीज क्या होता है पूरी दुनिया को ट्रीट करने में लगा हुआ है और उसको चाहिए साइंस का टैग मुझे नहीं मालूम डायबिटीज क्या होता है मगर मेरा ट्रीटमेंट साइंस है बाकी ट्रीटमेंट सुपरस्टिशन है मतलब इतनी बेवकूफी दुनिया में शायद हमने हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन काइंड में नहीं देखा जिसको मालूम ही नहीं है कि क्यों डिजीज होता वो ट्रीट कर रहा है पूरी दुनिया को और साइंस का झंडा लगा के ट्रीट कर रहा है तो मार्केट में ज्यादा क्या चलता है जिसके अराउंड में बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस क्रिएट कर दिया जाता है कपालभाति को किसी एक कोने में लाल किताब में था अदरवाइज मुंगेर स्कूल ऑफ योगा बिहार स्कूल ऑफ योगा ने शुरुआत इससे किया था बहुत पहले 200 साल पहले की बात है बट रिसेंट टाइम में बाबा रामदेव ने उसकी मार्केटिंग कमाल की तो हुआ क्या कि कपालभाति घर घर की बात हो गई द प्रॉब्लम इज कपालभाति कैन एक्चुअली Either help you to amplify certain aspect of your energy and take you to another level. It was a part of yoga. ये मुक्ति का आयाम था कपालभाति जिसके लिए कपालभाति को शुद्धि के तौर पे किया जाता था अब बीमार हैं इम्बैलेंस है मगर कपालभाति कर रहे हैं क्या आपको मालूम है अगर मेंटल इम्बैलेंस है तो वो इंसान पागल हो जाएगा कपालभाति करेगा तो बॉडी में इंबैलेंस है तो इंबैलेंस है क्योंकि एम्पलीफायर है आप कुछ भी डालोगे एम्पलीफाई हो जाएगा बड़ा हो जाएगा
कुछ चीजें तो ऐसी एम्पलीफाई होंगी जिसको आप कभी समझ ही नहीं पाएंगे. द प्राणा एस्पेक्ट ऑफ द बॉडी अगर वो डिविएटेड है, उसको एम्पलीफाई कर दिया, तो आपको इस जन्म जो में जो शांति और सेटिस्फेक्शन मिल जाना था वो शायद अगले 10 जन्म तक नहीं मिल पाएगा और आपकी लाइफ हेल हो जाएगी. क्या इसको देखा जा रहा है? नहीं, इसको तो नहीं देखा जा रहा, क्योंकि जिसने इसको प्रमोट किया उसको भी नहीं मालूम इसके बारे में, उसको भी नहीं मालूम इसके बारे में. उसको तो लाल किताब से उठा के इसको प्रमोट करके एक पूरा आयुर्वेद का एस्पेक्ट एस्टैब्लिश करना था, विच इज गुड, आई एम नॉट अगेंस्ट इट. उनकी वजह से ये चीज घर में आज लोग इन्फ्लुएंस हुए हैं और दूसरी तरफ में देख रहे हैं. बट देर इज अ रिस्क टुवर्ड्स इट ऑल्सो, देर इज अ रिस्क साइड ऑफ इट ऑल्सो. तो इसलिए हम क्या कहते हैं, आप कपालभाति कब करें? अभी मत ना करें. आप जबरदस्ती कुछ एम्पलीफाई कर देंगे तो आपको फैट रिड्यूस होता हुआ दिखाई देगा, मगर बीमारी का जो मोमेंटम है वो बढ़ जाएगा और वो 5 साल 10 साल के बाद जब आएगा तो आप समझ नहीं पाएंगे क्यों आ गया. तो अभी क्या कहेंगे हम? हम कहेंगे एक काम कीजिए, यू क्रिएट अ बैलेंस यूजिंग कुंभक फर्स्ट. आप बैलेंस क्रिएट करो अपने बॉडी में, डू इट फॉर 6 मंथ, 6 महीने तक आप जस्ट क्रिएट बैलेंस एंड इंप्रूव द ऑर्गन स्ट्रेंथ एंड ऑर्गन बैलेंस एंड एवरीथिंग इनसाइड यू. उसके बाद जब आपको लग रहा है कि नाउ आई फील फाइन, आई एम नाउ प्रीटी हेल्दी गुड, देन यू कैन थिंक ऑफ डूइंग कपालभाति. फिर आप सोचिए कि आपको कपालभाति करना है कि क्या करना है क्या नहीं करना, मगर फर्स्ट क्रिएट दैट बैलेंस, फर्स्ट क्रिएट दैट हेल्थ, फिर उसके बाद में एम्पलीफायर को यूज करो. अगर उसके बाद यूज करके तो आप ज्यादा सेंसिटिव, क्योंकि कुंभक करके आप सेंसिटिव हो जाएंगे कि आप इंबैलेंस हो रहे हैं कि बैलेंस हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं आपको खुद पता चलेगा. तो उसके बाद शुरू करेंगे और आपको लगेगा नहीं नहीं ठीक नहीं है, देन यू कैन ड्रॉप ऑल्सो. वो तो फिर आपकी अपने विजडम के ऊपर आ जाएगा ना, आपके बॉडी के सेंसिटिविटी के ऊपर आ जाएगा, आपके परसेप्शन के ऊपर आ जाएगा, सेंसेशन के ऊपर आ जाएगा. तो हम क्या कह रहे हैं कि फर्स्ट क्रिएट हेल्थ विद इन यू. हम कह रहे हैं कि स्पिरिचुअलिटी भी नहीं चाहिए, स्पिरिचुअलिटी इज जस्ट अ टूल विच वी आर यूजिंग टू समवेयर, जिसे कहते हैं ना कि आप डेलीगेट कर रहे हो हेल्थ को स्पिरिचुअलिटी की तरफ ऊपर. हमें स्पिरिचुअलिटी एक्चुअली किसी को भी नहीं चाहिए, चाहिए हेल्थ, लेकिन सोचें वहां से मिल जाए. शायद हम सक्सेसफुल नहीं है, हमें लगता है स्पिरिचुअलिटी से सक्सेस मिल जाए हमको, कोई बाबा हमको ऐसे करके आशीर्वाद दे दे, कोई कुछ ऐसा कर दे, है ना, हम स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करें तो हमारे ऊपर पता नहीं ये लक्ष्मी बरसने लग जाए, शायद मेरी कमर दर्द ठीक हो जाए, शायद मेरी ये बीमारी जो कैंसर ठीक हो जाए. पर वो तो आपका बॉडी करेगा ना, वो तो स्पिरिचुअलिटी नहीं करती. वो योगा तो मुक्ति देने के लिए है ना, आपको हेल्थ देने के लिए थोड़ी है योगा, आपको लाइफ देने के लिए थोड़ी है, मुक्ति देने के लिए, लाइफ से निकालने के, है ना. कोई भी योगा का टेक्स्ट उठा लीजिए, 20 योगा उपनिषद, 20 देर आर 20 योगा उपनिषद, पुल एनी वन, लॉट ऑफ अदर, पतंजलि योग सूत्र, गिरण संहिता, षड दर्शन समुच्चय, कोई भी उठा दो, कोई उठा दो. व्हाट इज द एंड डेस्टिनेशन ऑफ योगा? समाधि, मुक्ति, मोक्ष, एनलाइटनमेंट, सेल्फ रियलाइजेशन, निर्वाण, कैवल्य, यही तो मिलेगा ना, यही तो चाहिए. तो वो तो आपको नहीं चाहिए. हम कहते हैं हेल्थ पहले क्रिएट कीजिए, वो अपने आप होगा. You don't even have to think about it. If you are satisfied, you will only go towards mukti. If you are not satisfied, not healthy, first get satisfied. Success leke aao, health leke aao life mein. Baki cheez apne aap ho jayegi. So, kapalbhati, isliye hum rok dete, hum kehte hain nahi, kapalbhati nahi, abhi nahi. After 6 months of regular practice, you see, you judge yourself if you are fine. Then if you want, you can go towards it. ऐसा हम बोलते हैं. Sir, how long does it take to actually reduce weight? What is your experience? आप मुझसे पूछ रहे हैं, how long does it take? We have seen within 1 month people reducing weight by 5 kg, 6 kg, 7 kg. Do you require diet? There are people. No, we don't recommend any diet along with it. देखो, diet तो आप का शरीर ऐसा होना चाहिए पत्थर खाओ तो भी बचा ले,
लेकिन अब हवा खा रहे हो वो, शुरू में हाँ फूड में क्या खा, कुछ भी खाओ, घी पियो खूब दबा के, मैं तो कह रहा हूं कुछ भी खाओ, हम आपका मेटाबॉलिज्म ठीक कर रहे हैं, तो मेटाबॉलिज्म ठीक करने पे फैट रिड्यूस होगा ना, फूड कम करने पे फैट रिड्यूस होगा, तो टॉर्चर हो गया ना। फूड कुछ भी खाइए, शुरुआत में थोड़ा आप रेगुलेट कर लो, वो हम बता देते हैं कि आप क्या किस तरफ में ज्यादा जाएं, मगर कैसे खाएं वो भी आप, यू गो टूवर्ड्स योर बॉडी सेंसिटिविटी, आपको भूख लग रही है तो खाएं, नहीं भूख लग रही है तो ना खाएं, जो पसंद आ रहा है वो ही खाएं, जो पसंद नहीं आ रहा वो बिल्कुल भी नहीं खाएं, क्योंकि वो आपके लिए जहर है। तो बॉडी डिमांड करती है किसी चीज की, अगर अपने आप को ठीक भी करना है तो बॉडी विल डिमांड अ सर्टेन टेस्ट, आपको वो देना है अपने बॉडी को, अगर आप उस बॉडी को दे देंगे तो अपने इलाज खुद कर लेगी। तो बॉडी आपसे डिमांड जो करती है टेस्ट के रूप में करती है ना, पर आप तो उसकी सुन नहीं रहे, आप कह रहे हैं दिस मेनी कार्बोहाइड्रेट, दिस मच कार्बोहाइड्रेट, दिस मच फैट, दिस कीटो डाइट, ये डाइट वो डाइट, पता नहीं किन के चक्करों में पड़ गए आप। सबसे मूर्ख प्रजाति है फिरंगी प्रजाति, सबसे मूर्ख पूरी हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन काइंड में इतने मूर्ख लोग नहीं हुए, जो अपने सिर पे डंडा मारते हैं, अपने समाज को खराब कर देते हैं, अपने ही सब कुछ शरीर खराब करते हैं, मगर आप उन्हीं की बात सुने जा रहे हैं क्योंकि फैशन हो गया। कीटो डाइट, वीगन डाइट क्या हमारे देश में हजारों सालों से नहीं था? नाउ दे हैव पैकेज्ड इनटू वीगन और फिर उसके बाद में उसको प्रमोट कर, एक्चुअली बेसिकली दे डोंट हैव एनी नो हाउ ऑफ डाइट। अब मुझे एक एक बात और बता दो, इसी से मैं आपको प्रूफ कर दूंगा कि आप लोग सुपरस्टिशियस लोग हो। प्रूफ करूं, टेल मी एनी वन ऑफ यू हु हैज सीन प्रोटीन, प्योर प्रोटीन देखा है आपने, प्रोटीन चेन देखा है आपने? बिल्कुल नहीं। कार्बोहाइड्रेट देखा आपने? एक्चुअली नहीं देखा। आप कोरिलेट करने की कोशिश कर, केले में ज्यादा है, चावल में ज्यादा है, इसमें आपने कार्बोहाइड्रेट नहीं देखा, आपने विटामिन नहीं देखे, कभी नहीं देखे। तो जिसको कभी नहीं देखा आप उसके टर्म्स में बात करते हैं, आपके बॉडी में भी आपका बॉडी बोलता नहीं है मुझे इतने मिलीग्राम कार्ब या इतने इतना कार्बोहाइड्रेट चाहिए, ऐसा आपका बॉडी कभी नहीं बोलता, मगर आपका बॉडी जो बोलता है उस टर्म्स में आप बात नहीं करते। तो आप ऐसे टर्म्स में बात करते हैं जिसका आपको कुछ पता नहीं है। इज दिस नॉट सुपरस्टिशन? आपका बॉडी बोलता क्या है? मुझे ना चटपटा खाने का मन कर रहा, अरे मुझे मिर्च खाने का मन कर रहा, कुछ बहुत जबरदस्त, मुझे तो थोड़ा मीठा खाने का मन कर रहा, आपका बॉडी ऐसा बोलता है ना, पर आप नहीं सुनते उसके। आपको अगर बोल दिया अरे मिर्च खराब है तो आप नहीं खाएंगे, जबकि आपका बॉडी डिमांड कर रहा है, क्यों? क्योंकि उसको फैट को मेल्ट करना है, सबसे ज्यादा फैट मेल्ट मिर्च से होता है, मालूम है आपको? अगर आपके बॉडी में थोड़ा मेटाबॉलिज्म गड़बड़ है तो जैसे कहते हैं कटु कटु, मिर्च को कहते हैं कटु कटु टेस्ट, आपका बॉडी डिमांड करेगा, डिमांड करेगा, उस समय वो देंगे तो वो इलाज कर लेगा अपना। ये साइंस इसको कहना चाहिए ना, आप साइंस ऐसी चीज को कहते हैं जिसके बारे में जो बेसिकली सुपरस्टिशन है। नहीं नहीं, किसी ने अमेरिका में रिसर्च किया, सारे रिसर्च बायस होते हैं, रिसर्च करके पिछले 100 सालों में बीमारी बढ़ाई है हमने कि कम कर दी? बढ़ाई है, बढ़ाई है। डबल ब्लाइंड स्टडी किसी भी तरीके का रिप्लिकेट नहीं किया जा सकता, मालूम है आपको? अगर किसी चीज को आप रिप्लिकेट नहीं कर पा रहे, कैन शुड यू कॉल इट साइंस? नहीं जी, फिर भी हमें कहना, क्योंकि हम गोरे लोग हैं, हम जो बोलते हैं दुनिया को मानना पड़ेगा। This is the biggest superstition of the world, और वो साइंस का टैग डाल के आपको मनवाते हैं और आप मानते हैं। आप जो प्रत्यक्ष को प्रमाण किया वो नहीं मानते, प्रत्यक्ष को प्रमाण का हमारे देश का दोहा है, हमारे देश का श्लोक है, हाथ हाथ कंगन को आरती क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं पड़ती, मगर हम प्रत्यक्ष नहीं मानते, उसको प्रमाण नहीं मानते। आपका बॉडी डिमांड कर रहा है कि मुझे चाहिए, वो नहीं मानेंगे हम, जिसके बारे में हमने कभी हम एक्चुअली मालूम ही नहीं है, हम उसको ही मानेंगे। इससे बड़ा सुपरस्टिशन दुनिया में कुछ हो सकता है? तो साइंस हमारे देश की जन पैदावार है,
इसको लोगों ने, दुनिया ने अलग अलग पैकेज करके अपने आप को बढ़ा लिया, मगर हम वो घूम फिर के हमारे पास में वो बेचते हैं। जब पाइथागोरस कांचीपुरम में आके भास्कर टू से पाइथागोरस थ्योरम सीख रहा था, वो जिसको पाइथागोरस थ्योरम कहते हैं, भास्कर थ्योरम है वो, वहां जाके पाइथागोरस थ्योरम के नाम से प्रसिद्ध हुआ, फिर हमारे बच्चे पाइथागोरस थ्योरम पढ़ते हैं स्कूलों में, भास्कर थ्योरम नहीं पढ़ते। जो सुश्रुत जिन्होंने सर्जरी डिस्कवर किया, हिपोक्रेटस उनके थर्ड जनरेशन से आके सीख के जाता है यूरोप, और हमारे बच्चे मेडिकल कॉलेज में हिपोक्रेटिक ओथ लेते हैं, सुश्रुत ओथ नहीं लेते, क्योंकि उसके बायोग्राफी में उसने अपने उसमें मेमोरियल में लिखा है कि वो यहां पे इंडिया में आके सर्जरी सीख के गया। जो वैक्सीन की देवी है हमारे यहाँ पे, मालूम है स्मॉल पॉक्स की देवी है हमारे यहाँ पे, शीतला माता स्मॉल पॉक्स की देवी है। हमारा वैक्सीनेशन 7,500 साल पहले होता था, एविडेंस है उसका। अंग्रेज आते थे इंडिया वैक्सीन लगाने के लिए, मगर वैक्सीन का फादर कौन है? एडवर्ड जेनर। हम सुपरस्टिशियस हैं, हमें साइंटिफिक होना पड़ेगा। सुपरस्टिशन मान रहे हैं और सोच रहे ठीक हो जाएंगे, ऐसा कभी हो नहीं सकता, कभी नहीं हो सकता और होगा भी नहीं। वेट कीजिए या ठीक हो जाइए, सिंपल सी बात। सो विल स्टॉप हियर, आई हैव टू शिफ्ट टू अनदर प्रोग्राम। तो आप लोगों का वेबिनार ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, भोगो खूब आहार, आभार आप लोगों का वेबिनार में आने के लिए। आपकी आपका जीवन बहुत सुखी हो, हेल्दी हो, ऐसी मनोकामना। थैंक यू सो मच टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स, स्टे वेल स्टे हेल्दी। और आपके जो और भी क्वेश्चंस, अगर कुछ नहीं आंसर हुए उनको प्लीज वेबिनार रूप में लिखिए, and we will answer it shortly. Thank you so much. Just for a second, ma'am, I'm really sorry to disturb you. बस मुझे ये जानना था क्या ऑफलाइन क्लासेस भी हैं क्या? नहीं, ऑफलाइन अभी हम लोग कुछ भी ऑफर नहीं कर रहे, इट्स ऑल ऑनलाइन। ओके, तो मैम जैसे ये था कि सपोज करो कि जैसे मुझे अपने पेरेंट्स को कुछ ऑपरेशंस करवाने हैं, तो उस टाइम पे मेरी अगर कोई क्लास मिस हो जाती है तो उस टाइम पे फिर आगे मैं सपोज करो एक दो क्लासेस मेरी मिस हो गई, तो फिर वो थ्रू मैं गाइड। देखिए होता ही है, सो रिकॉर्डेड सेशंस जो है वो आपको मिलता है, वीडियोस है, पीडीएफ है, एंड देन इन द नेक्स्ट क्लास मे बी द मेंटर्स कैन हेल्प यू। ओके ठीक है, थैंक यू मैम। ओके, थैंक यू सो मच, गुड नाइट, साइनिंग ऑफ रचना।